أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں اللہ کی توفیق اللہ کی مرضی سے الحمدللہ آج 19ویں پارے کی مختصر تفسیر کرنے کے لیے ہم لوگ جمع ہوئے ہیں معزز سامعین حضرات پارے کا نام ہے وقال الذی پارے کا نام ہے وقال الذی اردو میں معنی کریں تو کہا ان لوگوں نے یہ اس پارے کے اندر ٹوٹل 340 پر تین آیات الحمدللہ اس پارے میں موجود ہیں پارے کے اندر تین سورتیں پارے کا حصہ ہیں پہلی سورت سورۃ الفرقان ہے جس کی ٹوٹل 70 پر 7 آیتوں میں سے 50 پر 7 آیتیں 19ویں پارے میں موجود ہیں دوسری سورت سورۃ الشعراء ہے اس کی مکمل 227 آیتیں یعنی 227 پوری آیتیں مکمل 19ویں پارے میں موجود ہیں تیسری سورت جو آج کے پارے کا حصہ ہے الحمدللہ سورۃ النمل ہے یہ اس کی 90 پر 3 آیتیں ہیں مکمل ان میں سے 50 پر 9 آیتیں 19ویں پارے میں اس طریقے سے پوری مکمل آیتیں 19ویں پارے کے اندر 340 پر 3 آیتیں الحمدللہ موجود ہیں تین سورتیں اس پارے کا حصہ ہیں الحمدللہ اور تین کی تینوں سورتیں بھی اللہ کا فضل و کرم ہے مکی سورتیں ہیں معزز سامعین جہاں تک مضامین کا سوال ہے جہاں تک ٹاپکس کا سوال ہے سرسری طور پر ایک مرتبہ کیا کیا مضامین اس پارے کے اندر موجود ہیں پہلے ہم اس کو دیکھتے ہیں سب سے پہلے جو مضمون ہے پارہ نمبر 8 میں جو مضمون بیان کیا گیا تھا پہلے وہی مضمون دوبارہ ریپیٹ کیا گیا ہے پارہ نمبر 19 کے اندر اور مضمون آیت یہ ہے وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْنَا الْمَلَائِكَةُ أَوْ نَرَى رَبَّنَا لَقَدِ اسْتَكْبَرُوا فِي أَنفُسِهِمْ عُتُوًّا كَبِيرًا کہا ان لوگوں نے جن کو امید نہیں ہے ہم سے ملاقات کی کہا ان لوگوں نے جن کو امید نہیں ہے ہم سے ملاقات کی لولا انزل علینا الملائکہ کیوں نہیں ہمارے اوپر فرشتوں کو اتارا گیا او نرا ربنا یا کیوں نہیں ہم نے ہمارے رب کو دیکھ لیا لقد استکبروا فی انفسہم یقیناً یہ ان کے نفسوں کا تکبر بول رہا ہے انہوں نے اپنے اندر تکبر کیا ہے وعتوا عتوا کبیرا اور یہ ان کی بہت بڑی سرکشی ہے سبحان اللہ یہ وہی آیت کریمہ ہے کہ اگر یہ کر دیں گے تو یہ ہو جائے گا آپ یہ کر دیجئے ہم مسلمان ہو جائیں گے بالکل وہی مضمون کہ شرائط کی بنیاد پر ایمان نہیں ملتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت کی بنیاد پر ایمان ملتا ہے کہ ہم فرشتوں کو دیکھ لیں گے یہ مکمل مضمون میں نے 8ویں پارے کے شروع میں آپ کے سامنے بیان کر دیا ہے یہ پہلا مضمون ہے 19ویں پارے کا دوسرا مضمون 19ویں پارے کا آیت نمبر 23 میں یہ بیان کیا گیا اللہ پاک نے یہ بیان کیا وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فجعلناه هباء منثورا اصحاب الجنه يومئذ خير مستقرا واحسن مقيلا وقدمنا الى ما عملوا من عمل سبحان الله ہم ان کے اعمال کو آگے بڑھ کر ہم ان کے اعمال کو آگے بڑھ کر ذرہ کر دیں گے پراگندہ ذروں کی طرح کر دیں گے انہوں نے جو بھی عمل کیا ہے ہم آگے بڑھ کر ان کے اعمال کو پراگندہ ذروں کی طرح کر دیں گے یہ دوسرا مضمون ہے معزز سامعین اس مضمون کے اندر یہ بیان کیا گیا ہے جو بھی لوگ عمل کرتے ہیں اس دنیا کے اندر اور بالخصوص بہت سارے کافر لوگ بہت سارے غیر مسلم ہمارے بھائی ہیں جو بڑے نیک اعمال کرتے ہیں لوگوں کو کھلاتے ہیں غریبوں کو کھلاتے ہیں صدقہ و خیرات کرتے ہیں کئی ہاسپٹلز ایسے ہیں جس میں فری علاج ہوتا ہے بہت سارے نیک اعمال کرتے ہیں اس طریقے کے کچھ لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اس سے پہلے بھی تھے جو کلمہ نہیں پڑھے تھے مگر ان کے اعمال بہت زیادہ تھے ان کے بارے میں 20 پر 3ویں نمبر کی آیت میں پارہ نمبر 19 کے اندر بیان کیا گیا ہے ان کے اعمال کا حشر کیا ہوگا
इनके साथ अल्लाह तबारक व ताला क्या सुलूक करेगा, ये दूसरी चीज। तीसरी चीज जो आज के पारे में मजामीन के तौर पर, टॉपिक के तौर पर बयान की गई है, बहुत ही अच्छी आयत, आयत नंबर 27 है, सुभान अल्लाह, बड़ी प्यारी सी आयत है। और हम मुसलमानों से, बिलखसूस हमारे बच्चों से इसका बड़ा गहरा ताल्लुक है। दोस्ती का असर कितना होता है, दोस्ती कितनी अहम है हमारे दीन के अंदर। कुरान मजीद ने फरमाया, वयौम यअज़्ज़ु अज़्ज़ालिमु अला यदैहि यकूलु या लैतनी इत्तख़ज़्तु मअर रसूलि सबीला। वो दिन भी काबिल ज़िक्र है, वो दिन भी याद करने के काबिल है, याद कीजिए आप उस दिन को। यौम यअज़्ज़ु अज़्ज़ालिमु अला यदैहि, ज़ालिम अपने उंगलियों को चबाएगा। वयौम यअज़्ज़ु अज़्ज़ालिमु अला यदैहि यकूल, कहेगा, या लैतनी इत्तख़ज़्तु मअर रसूलि सबीला, काश के मैं रसूल के साथ दोस्ती कर लिया होता, रसूल के साथ मैंने रास्ता इख्तियार कर लिया होता। या लैतनी इत्तख़ज़्तु मअर रसूलि सबीला, या वैलता लैतनी लम अत्तख़िज़ फुलानन खलीला, काश फला आदमी को दोस्त नहीं बनाया होता। अल्लाहु अकबर, या वैलता लैतनी लम अत्तख़िज़ फुलानन खलीला, फला को दोस्त नहीं बनाया होता, इसलिए कि लक़द अज़ल्लनी अनिल ज़िक्र बादा इज़ जाअनी वकाना अश्शैतानु लिल इंसानी खदूला, मेरे पास नसीहत आने के बाद मेरे दोस्त ने मुझे गुमराह कर दिया। लक़द अज़ल्लनी अनिल ज़िक्र बादा इज़ जाअनी वकाना अश्शैतानु लिल इंसानी खदूला, और शैतान का काम ही यह है कि वह इंसान को बेयारो मददगार छोड़ देता है। अल्लाह अकबर। मुआज़्ज़ज़ सामीन हज़रात, दोस्ती की अहमियत क्या है, बिलखसूस नौजवान जो नस्ल है, नौजवान नस्ल के लिए दोस्ती कितनी जरूरी है। आयत नंबर 20:7 में दोस्ती के जिक्र के साथ सुबहानअल्लाह ये आयतें बयान की गई हैं। चौथा मजमून जो आज के पारे में बयान किया गया है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद अपनी उम्मत के खिलाफ, समझिए आप इस बात को गौर से समझिएगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उम्मत में हर आदमी नहीं, बहुत सारे लोग ऐसे रहेंगे जिनके खिलाफ अल्लाह सुबहानहु तआला के दरबार में इस्तिगासा दायर करेंगे। ये लफ्ज मैंने मुफस्सरीन से निकाला है, अहसनुल बयान से मैंने इस लफ्ज को निकाला है, इस्तिगासा दायर करेंगे, यानी अगर मैं आपकी और मेरी जबान में कहूं, कंप्लेन करेंगे उम्मत के खिलाफ, रसूल खुद कंप्लेन करेंगे कि इस उम्मत ने कुरानी मजीद को पीठ के पीछे डाल दिया। आयत इस तरीके से है, वकाल रसूल या रब्बी, रसूल फरमाएंगे, अय मेरे परवरदिगार, इन्न कौमी, बेशक मेरी कौम, इत्तखज़ू हाज़ल कुरान महजूरा, मेरी कौम ने इस कुरान को पसे पुश्त डाल दिया था। तर्जमा क्या है, मैंने उसको अपनी जबान में पीठ के पीछे कहा, अच्छा तर्जमा करने वाले ये तर्जमा करते हैं, बेशक मेरी कौम ने इस कुरानी मजीद को पसे पुश्त डाल दिया। जिंदगी में इसकी अहमियत क्या है, पीठ के पीछे कुरानी मजीद को डालने से क्या मुराद है, अल्लाह ने चाहा तो मुख्तसर तफसीर में मैं आपके सामने कहूंगा। पांचवीं चीज, पांचवा मजमून जो आज के पारे में, 19वें पारे में बयान किया गया है, और अरअयत मन इत्तखज़ इलाहहु हवा अफअन्त तकूनु अलैहि वकीला, क्या आपने देखा उस इंसान को, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने अपनी ख्वाहिश को अपना माबूद बना लिया, क्या आपने देखा उस इंसान को, अरअयत, भला बताइए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस आदमी के बारे में, मन इत्तखज़ इलाहहु हवा, जिसने अपना इलाह अपनी हवा को बना लिया, जिसने अपना माबूद अपनी ख्वाहिश को बना लिया, अफअन्त तकूनु अलैहि वकीला, क्या आप उस पर वकील बनकर के आएंगे, उस इंसान के वकील आप बनकर आएंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आयत नंबर 40:3 है ये, लोग जो अपने अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक जिंदगी गुजार रहे हैं, जिनके सामने ना अल्लाह की बात की कोई अहमियत, ना रसूल की बात की कोई अहमियत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ना बड़े बुजुर्गों की बात की कोई अहमियत, ना अपने वालिदैन की, ना अपने टीचर की, ना असातिज़ा की, दुनिया में वो किसी की नहीं सुनते। वो कहते हैं, मन जो बोलेगा वो मैं करूंगा, मेरा दिल जो बोलेगा वो करेगा। सुभान अल्लाह। ऐसे सभी लोगों के लिए ये आयत काबिल इबरत है। 40:3 नंबर की आयत है। छठा मजमून जो आज के पारे में बयान किया गया है, 60:3 नंबर की आयत को मिलाकर वहां से लेकर 70:7 नंबर की आयत तक, इतनी आयतें सुभान अल्लाह, 63 से लेकर 77 नंबर की आयतों तक रहमान के बंदों की सिफतें बयान की गई। वो सिफात बयान की गई है जो अल्लाह को पसंद है, सिफात इबादुर रहमान, इबादुर रहमान के सिफतों को बयान किया गया है, और वो 12 सिफतें बयान की गई। सुभान अल्लाह, 12 सिफतों को बयान किया है अल्लाह तबारक व ताला ने, कहा रहमान के बंदे ऐसे होते हैं और उनका यह अंजाम होता है, और उनको यह चीजें अल्लाह ताला बदले में अता फरमाता है। सुबहान अल्लाह। 63 से लेकर
सूरतुल फुरकान है, यह छठवां मजमून है, टॉपिक है जो आज के पारे में बयान किया गया है। उसके बाद एक बड़ी सूरत आयतें, माशाल्लाह छोटी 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 आयतें हैं, बहुत सारी आयतें हैं, 227 आयतों वाली सूरत है। सूरत का नाम है सूरतु शुआरा, मक्की सूरत है। इस सूरत के अंदर हमें यह पैगाम दिया गया है हमारे दीन के अंदर शायरी का हुक्म क्या है, हमारे दीन में पोएट्री का क्या हुक्म है, और उसी के जिमन में सुबहान अल्लाह गाने भी आ जाते हैं। जो शायरी, गंदी शायरी जो आजकल जीना मरना लोगों का गानों में हो रहा है सुबहान अल्लाह, तो उनका हुक्म हमारे दीन में क्या है। 220 पर चारवें नंबर की आयत, 224 आयत नंबर, इस आयत में अल्लाह तबारक व ताला ने शायरी का हुक्म बयान किया है। उसी का नाम सूरत का भी है, अल्लाह अकबर, सूरत का नाम भी वही है। जैसे मैंने आपके सामने कहा, इसके अंदर आयत नंबर 3 में सुबहान अल्लाह यह बयान किया गया है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तड़प क्या थी दावत दीन को लेकर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तड़प किस कदर ज्यादा थी, इसको बयान किया गया है आयत नंबर 3 में इन लफ्जों के साथ, लअल्लका बाखिउन नफ्सक अला आसारी, ऐसा लगता है कि आप अपने आप को जान से मार लेंगे इनके पीछे, अपना गला दबा लेंगे। बाखिउन नफ्सक, कि ये लोग ईमान नहीं ला रहे हैं इस पर, इतनी ज्यादा आप मेहनत कर रहे हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और अगर कोई ईमान नहीं लाता है, इस कदर रंजीदा और इस कदर परेशान हो जाते हैं। अल्लाह पाक ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया, ऐसा लगता है कि आप अपने आप को मार लेंगे। लअल्लक बाखिउन नफ्सक अला आसारिहिम इन लम युमिनू बिहाज़ल हदीस या सफा, कितनी प्यारी बात, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तड़प को कितने अच्छे अंदाज में पेश किया गया। इसके बाद इसी पारे का मजमून है, कुछ पैगंबरों का जिक्र इस पारे में किया गया है सुबहान अल्लाह। सबसे पहले हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र है, जादूगरों के वाकये के साथ और फिरौन के डूबने के साथ सारा वाकया है। और वो जो हजरत मूसा ने लकड़ी मारी थी और उसमें उनका जो तवक्कुल था अल्लाह की ज़ात पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का, पीछे से फिरौन का लश्कर जर्रार आ रहा है, पूरे आबोताब के साथ आ रहा है, पूरी तैयारी के साथ आ रहा है, और सामने जो है पानी है सुबहान अल्लाह, कौम परेशान है, और उस परेशानी के आलम में कुरान मजीद ने उस नक्शे को खींचा है। फलम्मा तरा अलजमान काला असहाब मूसा इन्ना लमुद्रकून, जब दोनों जमातें आपस में एक दूसरे को देखने लगी, फलम्मा तरा अलजमान काला असहाब मूसा, मूसा के असहाब ने कहा, मूसा पर ईमान लाने वाले लोगों ने कहा, काला असहाब मूसा इन्ना लमुद्रकून, अब तो हम पकड़े गए, अब तो हम पकड़े गए, सामने पानी है, दरिया है, और पीछे फिरौन है, कौन हमें बचाएगा। एक नबी और एक लीडर का जो तवक्कुल होता है, एक लीडर का जो एतिमाद होता है सुबहान अल्लाह, मूसा अलैहिस्सलाम बेखौफ खतर कहते हैं, कल्ला इन्ना माया रब्बी सयहदीन, हरगिज नहीं, आप दुश्मन को देख भी रहे हो, सामने कोई रास्ता नजर भी नहीं आ रहा है, सुबहान अल्लाह, हरगिज नहीं, मेरे साथ मेरा अल्लाह है, इन्ना माया रब्बी सयहदीन, वो हमें रास्ता दिखाएगा इंशाअल्लाह। ये तवक्कुल अल्लाह की जात पे करने की जरूरत है। सारे असबाब आज बंद हैं, कहीं से भी कोई रास्ता निकल नहीं रहा है सुबहान अल्लाह, नजर नहीं आ रहा है कि कैसे हम इन भंवर से भंवरों से निकलें, कैसे आज की उलझनों से, तकालीफ से, परेशानियों से उम्मत मुस्लिमा को निकालें। मगर अल्लाह की जात पे तवक्कुल रखिए, जैसे मूसा ने रखा था, अल्लाह जरूर बाहर निकालेगा, अल्लाह जरूर बाहर निकालेगा सुबहान अल्लाह। ये पारा नंबर 19 की, जो पहले पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम की जो आयत करीमा उनका जिक्र है उसमें यह वाकया, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जिक्र है, उसके बाद हजरत नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र है, हजरत हूद अलैहिस्सलाम का जिक्र है, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम का जिक्र है, हजरत लूत अलैहिस्सलाम का जिक्र है, हजरत शुआइब अलैहिस्सलाम का तस्किरा है। इतने नबियों का तस्किरा हमारे लिए इबरत के तौर पर, उनकी कौमों के साथ और कौमों की बुराई के साथ सुबहान अल्लाह आज के इस पारे के अंदर और इस सूरत के अंदर पेश किया गया है। फिर उसी तरीके से एक बड़ी अहम आयत करीमा है, बड़ी ही अहम आयत करीमा सुबहान अल्लाह, 89 नंबर की आयत, 80 पर 9 नंबर की आयत है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, उनके वालिद, ये दोनों का किस्सा बयान किया अल्लाह ने। इस किस्से को बयान करते हुए अल्लाह तबारक व तआला ने ये कहा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम रोज क़ियामत अल्लाह तबारक व तआला से कहेंगे, अल्लाह तबारक व तआला, इससे बड़ी जिल्लत क्या है कि मेरे वालिद सुबहान अल्लाह, मेरे बाप जो है वह जहन्नम में चले जाएं, इससे बड़ी जिल्लत क्या है। वो आयतें मैं अभी सरसरी में पढ़ देता हूं तुम्हारे सामने, रब्बी हबली हुक्मन वअल्हिकनी बिस्सालिहीन,
وجعل لي لسان صدق في الآخرين وجعل لي من ورثة جنة النعيم واغفر لي أبي إنه كان من الضالين. میرے والد کو اللہ تو معاف فرما دے, وہ گمراہ لوگوں میں سے تھے. ولا تخزني يوم يبعثون, قیامت کے روز اللہ تعالیٰ تو مجھے رسوا نہ کر. ایسی قیامت ہے, ایسا روز ہے, وہ ایسا دن ہے. یوم لا ينفع مال ولا بنون, جس دن نہ مال کام آئے گا اور نہ بچے کام آئیں گے. الا من اتى الله بقلب سلیم, سوائے اس انسان کے جو قلب سلیم لے کر کے آئے گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. پیاری سی آیتیں, عبرت والی آیتیں, بڑی زبردست آیتیں معزز سامعین. اس میں بتایا گیا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو اپنے ابا کے لیے دعا کی, والد کے لیے دعا کی, کیا انجام ہوگا ان کے والد کا. ایک آدمی اگر ایمان نہیں لا رہا ہے, شرک اور کفر میں مر رہا ہے, اور اگر وہ نبی کا باپ بھی ہو, اور ایسے پیغمبر سبحان اللہ جو نبیوں کے باپ کہلاتے ہیں, ابو الانبیاء کہتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو, ان کے بھی والد ہو, اللہ نے ان کے ساتھ کیا حشر کیا, اور کیا اللہ نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا. آیت نمبر 80 پر 9, اس میں اللہ نے ایک پیغام دیا, وہی آدمی قیامت میں کامیاب ہوگا جو قلب سلیم لے کر کے آئے گا. کیا ہے قلب سلیم, کس کو کہتے ہیں قلب سلیم؟ اللہ اکبر, اس کو بھی انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اس پر ہم تھوڑی روشنی ڈالیں گے. آیت نمبر 214, آیت نمبر 215, اللہ سبحانہ وتعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا, وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ, آپ سب سے پہلے دعوت کا کام اپنے گھر والوں پر کیجیے, اپنے قریبی رشتہ داروں پر آپ کام کیجیے, ان کو ڈرائیے. اور جب یہ آیت اتری تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا, مختصر تفسیر میں آپ کے سامنے. اس کے بعد معزز سامعین حضرات, 50 پر 9 آیتیں سورہ نمل کی ہیں. نمل کہتے ہیں چونٹی کو. 18ویں آیت میں چونٹی کا تذکرہ ہے. آیت نمبر 20 سے لے کر آیت نمبر 40 پر 4 تک اندازہ لگائیے گا, 24 آیتوں کے قریب قریب واقع ہدہد پیش کیا گیا, ہدہد کا قصہ بیان کیا گیا, اور اسی کے اندر ایک سجدہ بھی ہے. اس طریقے سے یہ پارہ الحمدللہ ختم ہوتا ہے, اور اس کی تقریباً 340 پر 3 آیتیں الحمدللہ ختم ہوتی ہیں. یہ مختصر مضامین ہیں. معزز سامعین, مختصر تفسیر میں انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم سب سے پہلی جو چیز ہے, جسے میں نے آپ کے سامنے کہہ دیا, پہلا جو مضمون بیان کیا گیا ہے وہی مضمون ہے جو 8ویں پارے کے شروع میں بیان کیا گیا ہے. اس لیے دوبارہ اسے ریپیٹ کرنے سے بہتر ہے ہم دوسرے مضمون کی طرف چلتے ہیں, اور وہ دوسرا مضمون یہ ہے آج کے حساب سے, وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا أَصْحَابُ الْجَنَّةِ يَوْمَئِذٍ خَيْرٌ مُسْتَقَرًّا وَأَحْسَنُ مَقِيلًا. میں نے ترجمہ آپ کے سامنے مختصر مضامین بیان کرتے ہوئے کیا ہے, ایک مرتبہ اور میں ترجمہ کرتا ہوں. اور ہم نے جو عمل انہوں نے کیے ہیں, آگے بڑھ کر ان اعمال کو پراگندہ ذروں کی طرح بنا دیں گے. جو عمل انہوں نے کیا ہے, اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے, 23 نمبر کی آیت ہے, سورہ فرقان ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ارشاد ہے, جو بھی اعمال ان کفار نے کیا ہے, جو بھی اعمال اچھے اعمال, آگے بڑھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ان اعمال کو ہم پراگندہ ذروں کی طرح بنا دیں گے. کافروں کے جو اعمال ہیں, قرآن مجید نے ان کو کئی جگہ پر بیان کیا ہے. ایک جگہ پر سورہ ابراہیم میں قرآن مجید نے ان کے اعمال کو راکھ سے بیان کیا, راکھ, ایک ایسی راکھ, اور اس کو تیز طوفانی دن کے اندر جیسے ہوا اٹھا کے لے کے چلی جاتی ہے, اس طریقے سے ان کے اعمال برباد ہو جائیں گے. آیت اس طریقے سے ہے, مثل الذین کفروا بربهم اعمالهم کرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ ابراہیم کے اندر یہ کہا ہے, ان کے اعمال کو ہم مثال ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا اپنے رب کے ساتھ, اعمالهم ان کے اعمال کی مثال اس راخ کی طرح ہے, کرماد رماد کی طرح ہے, اشتدت بہ الریح جس کو ہوا اٹھا کر لے کر چلتی ہے ایک طوفانی والے دن میں, فی یوم عاصف. دوسری جگہ پر اللہ تعالیٰ نے ان کے اعمال کو راخ سے مثال دی ہے. سورۃ البقرہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت نمبر 260 پر 4 میں ایک مثال دی کافروں کے اعمال کو, فمثلہ کمثل صفوان علیہ تراب فاصابہ وابل فترکہ صلدا. اللہ نے کہا ایک چٹان ہے, چٹان پتھر, اس کے اوپر تھوڑی سی مٹی پڑی ہوئی ہے, اگر اس مٹی میں جا کر کوئی انسان بیج بوئے گا اور ایک ہوا چلے گی تو وہ مٹی بھی اڑ جائے گی اور بیج بھی اڑ جائے گا. سبحان اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں یہ مثال دی, فمثلہ کمثل صفوان علیہ تراب, مثال ہے ان کے اعمال کی اس چٹان کی طرح جس پر تھوڑی سی مٹی ہو, فاصابہ وابل فترکہ صلدا, اور زور کی بارش اس کے اوپر پڑے اور وہ سارا چٹان جو ہے پوری طریقے سے مٹی سے خالی ہو جائے. یہی اعمال کی مثال سورہ بقرہ میں دی گئی ہے. سورۃ النور کے اندر ان کے اعمال کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک سراب سے مثال میں پیش کیا, فرمایا والذین کفروا اعمالهم کسراب بقیع یحسبه الظمآن ماء. یہ قرآن مجید کی آیت ہے, وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے
उनके आमाल की मिसाल उस शराब की तरह है जो एक चटियल मैदान में हो और उसे प्यासा आदमी उसे पानी समझता हो। आज आप भी इसे देख सकते हैं, मैं भी देख सकता हूं। सड़क पर जब हम जाते हैं, सड़क दूर से ऐसी नजर आती है, रोड ऐसा नजर आता है कि उसमें पानी खड़ा हुआ है, मगर जब हम करीब जाते हैं तो वो पानी नहीं रहता, हमें भी नजर आता है, कभी कई बार ऐसा होता है। और ये चीज ऊंट पे जाने वाले लोग, प्यासे लोग, उनको अगर मिट्टी में ऐसा लगता है कि ये तालाब है पानी का, मगर जब करीब में जाकर देखते हैं तो वो पानी नहीं होता है, वो मिट्टी होती है। तीन मिसालें मैंने तुम्हारे सामने पेश की हैं इस मिसाल को छोड़कर। और यहां पर 19वें पारे में हबाए मंसूरा, परागंदा जर्रों से मिसाल दी गई है, कहीं शराब से दी गई, कहीं राख से दी गई, कहीं चटियल मैदान पर छोटी सी जो मिट्टी होती है उससे मिसाल दी गई है। सुभान अल्लाह, ये सारी मिसालें आप अपने जहन में रखिएगा। और एक बात, अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की जो हदीस है, उस हदीस को हम सामने रखते हैं। कोई भी अमल मैं अपनी जिंदगी में देखा हूं, आप अपनी जिंदगी में देखे हैं, अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अपनी जिंदगी में देखा था, और ये इनके दूर के रिश्तेदार भी थे। हदीस सुन लीजिएगा। अन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा कालत قلت يا رسول الله, अम्मा आयशा फरमाती हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, मैंने अल्लाह के नबी से पूछा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इब्न जुदान कान फिल जाहिलिया, एक आदमी थे जिनका नाम था इब्न जुदान, जमाने जाहिलियत में बड़े नेक आदमी थे, यसिलुर रहीम व युतइमुल मिस्कीन, दो बड़े अच्छे काम किया करते थे। एक कहते हैं रिश्तेदारियों को जोड़ते थे, और दूसरा उनके बारे में कहा गया मिस्कीन को खाना खिलाते थे। फहलजा का नाफिउहु, क्या ये उनके काम उनको फायदा पहुंचाएंगे, क्या ये उनके कामों से उन्हें फायदा पहुंचाएगा पहुंचेगा? قال لا ينفعه, अल्लाह के रसूल ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन कामों का उन्हें कोई फायदा नहीं पहुंचेगा। इन्नहु लम यकुल यौमन, इसलिए कि एक दिन भी उन्होंने ये नहीं कहा रब्बि गफिरली खतीअति यौमद्दीन, ऐ मेरे परवरदिगार मेरे गुनाहों को माफ फरमा दे रोजे जजा के दिन। यानी उनका ईमान आखिरत पर नहीं था, उनका ईमान अल्लाह और यौम आखिरत पर नहीं था। इसीलिए अहसन बयान के मुसन्निफ ने लिखा है, किसी भी अमल की कबूलियत के लिए ईमान और इखलास के साथ साथ शरीयत इस्लामिया का पाबंद होना जरूरी है, शरीयत इस्लामिया के मुताबिक होना जरूरी है। समझ रहे हैं आप, ईमान और इखलास के साथ साथ शरीयत इस्लामिया के मुताबिक होना जरूरी है, तभी वो अमल कबूल होगा, वरना दुनिया में उनके चर्चे होंगे, दुनिया में उनकी तारीफें होगी, दुनिया में उनका नाम होगा, और अगर ईमान नहीं है इखलास नहीं है तो फिर वह अमल उनके कुछ काम नहीं आएगा। सूरह तौबा आयत नंबर 50 पर 4 में और अच्छे अंदाज में अल्लाह पाक ने इसको फरमाया, वमा मनअहुम अन तुक्बल मिनहुम नफकातुहुम, किस चीज ने मना किया है कि उनके अखराजात जो वो बांट रहे गरीबों में उसे कबूल करने से, कौन सी चीज मना कर रही, क्यों कबूल नहीं होता उनका वो अमल? अल्लाह ने फरमाया इल्ला अन्नहुम कफरू बिल्लाह, इसलिए कि वो अल्लाह पे कुफ्र करते हैं, वो बिरसूल है उसके रसूल को नहीं मानते, अल्लाह और उसके रसूल पे ईमान नहीं लाना, कुफर करना, उनके सारे नफकात को जाया करना है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मौजे सामीन हजरात, कितनी अजीम दौलत है ईमान के साथ पढ़ी जाने वाली दो रकत नमाज भी रोज़े क़ियामत इंसान को साया बन के रहेगी। ईमान के साथ किया जाने वाला एक खजूर का छिलका भी इंशाअल्लाह तबारक व तआला उसे सदक़े की शक्ल में मिलेगा रोज़े क़ियामत। और बग़ैर ईमान के जो लोग करोड़ों अरबों भी लुटाते हैं, डोनेट करते हैं, ऑर्फनेंस चलाते हैं, पता नहीं आज दुनिया में कितने कितने वेलफेयर सोसाइटीज़ हैं, वेलफेयर सोसाइटीज़ हैं, यकीनन इनके अच्छे काम हैं, मगर इसकी कबूलियत के लिए जो शर्त रखी गई है, जो वीज़ा उसके लिए रखा गया है एंट्री के लिए, वो ईमान और इखलास और शरीयत के मुताबिक होना ज़रूरी है। अल्लाह से सिर्फ उनके लिए नहीं, हमारे लिए भी हम दुआ करते हैं, अल्लाह सुबहान व तआला हमारे आमाल को भी अल्लाह तबारक व तआला ईमान इखलास के साथ साथ शरीयत के मुताबिक अल्लाह तबारक व तआला हमें करने की तौफीक अता फरमाए। ये पहला मजमून था जो पारा नंबर 19 के अंदर बयान किया गया। दूसरा मजमून जो पारा नंबर 19 में तीन आयतों में बयान किया गया है, दोस्ती के ताल्लुक से मैंने आपके सामने कहा, आयत नंबर 27, आयत नंबर 28 और आयत नंबर 19, बड़ी जबरदस्त आयत करीमा है, इसमें दोस्ती के ताल्लुक से कहा गया है। मैं सारे नौजवान साथियों से मैं कहना चाहूंगा इन आयतों को जरा गौर से सुनो। वयौम यअद्दुद्दालिम अला यदैह, याद करो उस दिन को जिस दिन जालिम अपनी उंगलियों को चबाएगा और कहेगा यकूलु या लैतनी तखत्तु मा रसूली सबीला, या लैतनी तखत्तु मा रसूली सबीला, और कहेगा काश मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपने आप को मिला लेता, उनके साथ में रहता, अपना रास्ता उनके साथ बना लेता। या वैलता लैतनी लमत्तखिद फुलानन खलीला, काश फला आदमी को दोस्त नहीं बनाया होता। लकद अज़ल्लनी अनिज़्ज़िक्री बादा इज़ जाअनी,
یقیناً اس نے مجھے گمراہ کر دیا ذکر کے آنے کے بعد. وکان الشیطان للانسان خذولا, اور شیطان انسان کو کھلا چھوڑنے والا دشمن ہے, مدد بے یار و مددگار چھوڑنے والا دشمن ہے. سبحان اللہ. معزز سامعین حضرات, پہلے میں بات آخر سے شروع کرتا ہوں. دوست کی اصل پہچان مصیبت میں ہوتی ہے, دوست کی اصل پہچان پریشانی میں ہوتی ہے. آخری ٹکڑا جو اللہ نے کہا ہے, جب انسان کو ضرورت رہے گی مدد کی, شیطان اس کا ہاتھ چھوڑ دے گا. اور جتنے بھی انسان ایسا کرتے ہیں انسانوں کے ساتھ, وہ شیطان کے برابر ہیں, وہ کہاں سے اچھے دوست ہو سکتے ہیں؟ یہ شیطان کے اخلاق ہیں. وکان الشیطان للانسان خذولا, شیطان انسان کو بے یار و مددگار چھوڑ دیتا ہے. دوست وہ ہوتا ہے جو کبھی اپنے دوست کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا, پہلی بات ہے. دوسری بات, دوستی کرنا چاہتے ہو ضرور کرو. ہمارا دین دوستی کے خلاف نہیں ہے, ہاں ہمارا دین یہ کہتا ہے گندی دوستی مت کرو, غلط صحبت مت کرو. سبحان اللہ, ہمارے دین نے کہا دوستی کرنا ہے تو اتنی لمبی کرو اللہ کے عرش کے سائے میں بھی دوست بن کر رہو. نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, 7 لوگوں کو جو اللہ کے عرش کے سائے میں جگہ ملے گی, اس میں سے ایک آدمی وہ بھی ہوگا جو اللہ کے لیے محبت کرتا ہے, اللہ کے لیے دوستی کرتا ہے اور اللہ کے لیے دشمنی کرتا ہے. اللہ اکبر. کرنا ہے دوستی؟ یہ کیا ہے, پیسہ آ گیا تو دوست قریب ہو گیا, پیسہ چلا گیا تو دوست دور ہو گیا, یہ کون سی دوستی کر رہے ہو؟ ہاں, تنڈ بیڑی, معمولی کٹی ہوئی بیڑی کی دوستی, سگریٹ کی دوستی, ایک چائے پلانے والی دوستی, یہ دوستی نہیں ہوتی ہے. سبحان اللہ. دوستی اگر کرنا چاہتے ہو تو, کئی دوستوں سے میں ملا ہوں, وہ کہتے ہیں مجھے توحید ملا میرے دوست کی وجہ سے. اللہ اکبر. میں سیدھے راستے پہ آیا میری دوست کی وجہ سے, میں نمازی بنا میرے دوست کی وجہ سے, میں شراب کا کاروبار چھوڑا میرے دوست کی وجہ سے. اللہ اکبر. دوستی ایسے لوگوں سے کرو, ایسے لوگوں سے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح حدیث میں دوستی کی جو مثال دی ہے, میری ساری زندگی بھی اگر میں سمجھتا رہوں, یہ حدیث اس سے بھی بڑی ہے. نیک آدمی جو ہے, اللہ کے نبی فرماتے ہیں نیک انسان کی جو دوستی ہے وہ عطر فروش کی ہے, خوشبو بیچنے والا, عطر بیچنے والا. آپ جاؤ گے, وہاں بیٹھو گے, کبھی بھی آپ کا نقصان نہیں ہوگا, کچھ بھی نہیں ملے گا, کم سے کم اس کے دکان کی خوشبو ملے گی. کیا مثال ہے جانتے ہیں آپ؟ گہرائی سے سوچئے اس مثال کو, سوچئے. اچھا دوست کبھی بھی فائدے سے خالی نہیں ہے, بتانے کا مقصد یہ ہے. اچھے آدمی سے دوستی کرو گے ہمیشہ فائدہ پہنچے گا آپ کو. اللہ اکبر. اور برے دوست کی مثال جو میرے نبی نے دی صلی اللہ علیہ وسلم, بھٹی والا, لوہار جو برابر بھٹی چلاتا رہتا ہے, چلاتا رہتا ہے اور اس کے اندر سے دھواں نکلتا ہے, چنگاریاں نکلتی ہیں. اگر تمہارا کام نہیں بھی ہے, آپ وہاں جا کر بیٹھو گے تو وہ ایک چنگاری اڑ کے تمہارے کپڑے پہ گرے گی, وہاں ایک داغ بیٹھے گا, وہ دھواں تمہارے ناک میں جائے گا, تمہیں تکلیف ہوگی, کسی بھی طریقے سے تمہیں فائدہ نہیں ہوگا, اس کے قریب جا کر کے بیٹھو گے. سبحان اللہ. یہ مثالیں غور کرو, اور جتنے دوستوں نے دوستوں کو دھوکہ دیا ہے, آپ اس مثال پہ غور کر کے دیکھو, یہ حدیث اور کھلتی جائے گی, اور کتاب کی طرح کھلتی جائے گی. تیسری بات دوستی کے تعلق سے, قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, اے ایمان والوں اللہ سے ڈرو اور ہمیشہ نیک لوگ سچے لوگوں کے ساتھ رہو. کن کی دوستی کرنا اللہ کہتا ہے؟ سچے لوگوں کے ساتھ. سبحان اللہ, سچے لوگوں کے ساتھ دوستی کرنے کی کوشش کرو. آگے چلو, قرآن مجید میں ایک اور ایک حدیث بھی ہے, میں وہ کہہ دوں, اس کے بعد کچھ مثالوں کے ساتھ ایک نصیحت کر میں بات آگے لے کر جانا مناسب سمجھتا ہوں. المرء علی دین خلیلہ, عربی میں کہا جاتا ہے المرء علی دین خلیلہ, آدمی اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے. اللہ اکبر. کتنے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے, بچوں کو پڑھنے کے لیے ڈالتے ہیں, گندے دوست ملتے ہیں تو وہ اپنا دین بھی بدل لیتے ہیں. ہم نے ایک لڑکی کو دیکھا ہے, باقاعدہ خادیانی ہو گئی, وہ خادیانی تک ہو گئی. سبحان اللہ. جی, دوستی کا اثر اتنا ہوتا ہے کہ آدمی اپنا دین تک بدل لیتا ہے. المرء علی دین خلیلہ. اور ایک مثال, لا تسأل عن المرء بل سل عن قرینہ, کسی انسان کے بارے میں اگر معلوم کرنا ہے تو کہتے ہیں اس کے بارے میں سوال مت کرو, یہ کیسا ہے, یہ اس کے دوست کیسے ہیں پوچھو, آٹومیٹک پتا چل جائے گا کہ یہ صاحب کیسے ہیں.
لا تسأل عن المرء بل سل عن قرينه. سبحان اللہ سبحان اللہ. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں ہمارا ایمان جب کمزور ہو جاتا تو ہم علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کی مجلس میں بیٹھتے تھے، ایسی دوستی اور ایسی صحبت تھی ان کی، سبحان اللہ ہمارا ایمان تازہ ہو جاتا. اللہ اکبر. معزز سامعین حضرات، اتنی مثالوں کے ساتھ ساتھ میں ایک چیز، یہ آیت نازل کس کے بارے میں ہوئی وہ بھی آپ کے سامنے بول دوں، ورنہ تو قرآن مجید کی ہر آیت سب کے لیے ہوتی ہے، مگر تفسیر میں لکھا گیا ہے کہ یہ آیت کریمہ جو ہے ایک خاص انسان کے بارے میں نازل ہوئی ہے، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے کر کے آیا تھا. اس کے بعد میں اس کی ملاقات ابو جہل سے ہوئی، سبحان اللہ، اور اس کا نام بھی ذکر کیا گیا ہے، امیہ بن خلف. کیا نام ہے؟ علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا نام بھی پیش کیا ہے، امیہ بن خلف. امیہ بن خلف و اخوہ ابی بن خلف دو بھائی ہیں، یہ دونوں کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے ملاقات کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں سے متاثر ہوئے اور قریب تھا کہ کلمہ بھی پڑھ لیتے، مگر ان کی ملاقات ہو گئی ابو جہل صاحب سے، اور ابو جہل نے ان سے کہا کس پر ایمان لے کر کے آئے ہو؟ سبحان اللہ. تو ابو جہل کی وجہ سے انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دوستی چھوڑ دی، اس کا ذکر ان کی طرف. لیکن قرآن مجید کا یہ اصول ہے، جتنی بھی آیتیں قرآن مجید کی ہیں وہ عموم ہیں، سب کے لیے ہیں، کسی خاص شخص کے لیے آیتیں نہیں ہو سکتی. آپ بھائیوں سے گزارش ہے، میں گزارش کرتا ہوں، دوستی کرنا چاہتے ہیں یقیناً کیجئے گا، اللہ کے لیے کیجئے گا، مگر جو لوگ گانجا پیتے ہیں ان کے ساتھ ہرگز نہ ملیے، سگریٹ پینے والوں کے ساتھ ہرگز نہ ملیے، جو پیٹرول نکال کر سونگتے ہیں ان کے ساتھ ہرگز نہ ملیے، اسی طریقے سے جو میڈیکل میں ٹابلیٹس لے کر کھاتے ہیں ان کے ساتھ اللہ کے لیے ہرگز نہ ملیے، اسی طریقے سے جو پالش کو سونگتے ہیں ان کے ساتھ نہ ملیے، ان کے ساتھ ملنے کی کوشش کیجئے جو پانچ وقت کی نماز کی پابندی کرتے ہیں. یقین مانیے، اپنی دوستی نمازیوں کے ساتھ رکھیے، اپنی دوستی نیک لوگوں کے ساتھ رکھیے. سچ جو آدمی بولتا ہے، قرآن مجید نے بہت بڑا لفظ ذکر کیا ہے، سچے انسان کے ساتھ دوستی رکھیے جو زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولتا. میرے معزز سامعین حضرات، ہم نے دیکھا ہے اچھے اچھے لوگوں کے بچے گندی دوستی اور گندی صحبت کی وجہ سے اتنے خراب ہو گئے ہیں کہ اپنی والدہ کو مارتے ہیں، اپنے والد کو مارتے ہیں، اور یہاں تک کہ وہ قتل و غارت گری میں بھی اتر جاتے ہیں. آپ سے گزارش ہے اس ماہ مبارک کے اندر اللہ کے خاطر دوستی کا انتخاب کرنے سے پہلے اللہ کی ان باتوں کو یاد رکھیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو یاد رکھیں، سبحان اللہ، اور دوستی ویسی بنائیں جیسے صحابہ نے بنائی ہے، سبحان اللہ. اس کے بعد معزز سامعین حضرات، جو مضمون آج کے اس پارے کے اندر تیسرے نمبر پر جو بیان کیا گیا ہے وہ مضمون یہ ہے، سبحان اللہ، کہ وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ہی قوم اور اپنی ہی امت کے بارے میں کچھ لوگ جو قرآن مجید کو پیٹ کے پیچھے ڈال دیتے ہیں اللہ کے دربار میں استغاثہ دائر کریں گے. یہ تیسرا مضمون ہے معزز سامعین حضرات، آیت نمبر 30 پر ایک ہے، آیت نمبر 30 پر ایک ہے، غور کرنے کے لائق آیت کریمہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود اگر خلاف ہو گئے قیامت کے روز اور اللہ کے دربار میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے استغاثہ دائر کیا، کیس درج کیا، کمپلینٹ کیا، تو ذرا سوچ کے دیکھیے انجام کیا ہوگا امت کا، ان لوگوں کا انجام کیا ہوگا. قرآن کی آیت کریم، قرآن کی آیت کریمہ ہے، سبحان اللہ. اور کیا کہیں گے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم؟ بے شک میری امت نے اس قرآن کو پسے پشت ڈال دیا، بے شک میری امت نے، یہی لفظ ہے، بے شک میری امت نے اس قرآن کو پسے پشت ڈال دیا، سبحان اللہ. معزز سامعین حضرات، کون آدمی ہے جن کے خلاف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے دربار میں کیس کریں گے، استغاثہ دائر کریں گے؟ میں سمجھ پہلے نمبر پر دیکھ کر میں پڑھنا چاہتا ہوں، علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کن کے بارے میں آیتیں اتری ہیں، میں پڑھتا ہوں عربی میں اور ترجمہ تمہارے سامنے کرتا ہوں. وَكَانُوا اِذَا تُلِيَ عَلَيْهِمُ الْقُرْآنَ اَكْثَرُوا اللُّغَتَ اَكْثَرُوا جی ہاں وَالْكَلَامَ فِي غَيْرِهِ. کہتے ہیں کہ جو لوگ قرآن مجید پڑھتے وقت، قرآن مجید پڑھتے وقت شور مچایا کرتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، اور قرآن کی آواز کو پہنچنے نہیں دیتے تھے، ان کے بارے میں آیت اتری ہے سب سے پہلے نمبر پر. ابھی بات ختم نہیں ہوئی. دوسرا، پسے پشت ڈالنے میں کیا مراد ہے؟ یہ کہتے ہیں کہ ترک الایمان بھی وتصدیقہ ایضا من ہجرانہ،
قرآن مجید پر ایمان چھوڑ دینا اور قرآن مجید کی تصدیق نہیں کرنا یہ بھی قرآن کو پیٹ کے پیچھے ڈالنے کے برابر ہے. دوسرا تیسرا پیٹ کے پیچھے ڈالنے کے وہ ترک تدبری ہی وہ تفہومی ہی من ہجرانی ہی. کہتے ہیں پیٹ کے پیچھے ڈالنے میں یہ بھی آتا ہے قرآن مجید کو سرسری بھاگتے چلیں اس پہ تدبر نہ کریں اس پہ غور و فکر نہ کرنا. ان کے خلاف بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کل استغاثہ دائر کریں گے. چوتھے اللہ اکبر اللہ اکبر والعدول من عنہ الى غیرہ والعدول عنہ الى غیرہ. قرآن کو چھوڑ کر دوسری چیزوں کی طرف متوجہ ہونا جیسے اللہ کی کتاب سے بڑھ کر کسی اور کتاب کی تبلیغ کرنا. اللہ اکبر. کسی اور کتاب کو سر پہ لے کے گھومنا. اسی طریقے سے معزز سامعین حضرات من شعر او قول او غناء او لہو او کلام او طریقۃ ماخوذۃ من غیرہ من ہجرانی. علامہ ابن کثیر یہ ساری باتوں کو کہتے ہیں. جن لوگوں کو قرآن سننے میں مزہ نہیں آتا گانے سننے میں مزہ آتا ہے ان کے خلاف بھی کیس ہوگا. پلٹا پلٹا کے سنتے ہیں اور قرآن مجید کے سننے میں بوریت محسوس کرتے ہیں. سبحان اللہ یہ ایمان کی کمزوری کی دلیل ہے. قلب کمزور ہو گیا ہے اس کی دلیل ہے اگر قرآن کے اندر اس کو لطف نہیں مل رہا ہے. سبحان اللہ. اور گانوں میں اگر رہتے ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا ان کے خلاف بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید میں جو آیت ہے اس کے مطابق علماء نے اتنی تفسیر کی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کمپلین کریں گے. میں نے ایک اور لفظ پڑھا ہے اردو تفسیر کے اندر وہ یہ کہتے ہیں جو مسلسل لگاتار روزانہ قرآن کی تلاوت نہیں کرتے ہیں ان کے خلاف بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم استغاثہ دائر کریں گے. ہماری کیا ہوگی ہماری حالت کیا ہوگی. رمضان آ رہا ہے تو قرآن اٹھا رہے ہیں رمضان جا رہا ہے تو جس طریقے سے کئی چیزوں کو ہم طلاق دیتے ہیں ایک سال کے لیے ٹھیک ہے اس طریقے سے اللہ معاف کرے. بڑا لفظ میں کہہ رہا ہوں اللہ مجھے معاف کرے. قرآن مجید کو بہت سارے لوگ پورے نہیں ہیں کچھ ہیں اللہ کے نیک بندے بھی مگر میجارٹی ایسی ہے جو قرآن مجید کو پھر آئندہ رمضان تک بند کر کے رکھتی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. ایسا نہ کریں معزز سامعین حضرات محنت کریں روزانہ ہی صحیح کچھ صفحات ہی صحیح پڑھنے کی کوشش کریں. یہ تیسرا مضمون ہے جو آج کے پارے کے اندر بیان کیا گیا ہے. معزز سامعین اس کے بعد الحمدللہ جو مضمون بیان کیا گیا ہے سرسری طور پر مضامین بیان کرتے ہوئے میں نے کہا تھا یہ مضمون آپ بھائیوں کے سامنے آیت نمبر 40:3 اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ نے اس انسان کو دیکھا جس نے اپنی خواہش کو اپنا معبود بنا لیا. یہ ایسی ہی سیم آیت انشاءاللہ سورہ جاسیہ میں آ رہی ہے. یہاں ارائیتا ہے وہاں افرائیتا ہے یہی آیت کریمہ ہے انشاءاللہ تبارک و تعالی اس کی تفسیر کہ انسان اپنی خواہش کو کیسے معبود بنا لیتا ہے اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ ہم وہاں اس کی تفسیر بیان کریں گے. آج اس کے بعد ایک بڑی اہم آیت کریمہ ہے اس کی تفسیر انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم کرتے ہیں اور اس کے بعد انشاءاللہ تعالی ہم آگے چلتے ہیں. وہ آیت کریمہ ہے جو میں نے آپ کے سامنے کہا 63 نمبر کی آیت آیت نمبر 63 سے لے کر آیت نمبر 77 تک. رحمان کے وہ بندے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند ہیں وہ صفات جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند ہیں رحمان کی 12 صفتیں پیش کی گئی ہیں. اللہ اکبر. میں وہ 12 بھی آپ کے سامنے پڑھوں گا مختصر کروں گا. ہمارا جو اصل عنوان ہے مختصر تفسیر اسی پہ رہتے ہیں انشاءاللہ تبارک و تعالی. ایک ایک کر کے میں تمہارے سامنے پڑھتا ہوں ذرا غور سے سنیے گا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. پہلی چیز ہے رحمان کے بندے وہ ہیں الذين يمشون على الارض هونا جو زمین پر نرمی سے چلتے ہیں. پہلی صفت جو زمین پر نرمی سے چلتے ہیں. میرے ساتھ گننا آپ ایک نمبر ایک. واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما اور جاہلوں سے جب ان کی ملاقات ہوتی ہے تو سلام کر کے گزر جاتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. میں سٹارٹ کرتا ہوں اس کو. میں نے آیت پڑھی تمہارے سامنے اور میں نے دو صفتیں بھی تمہارے سامنے پڑھی ہیں. سب سے پہلے آپ کے سامنے میں پڑھ دوں رحمان کا بندہ ہونا اللہ کی بڑی نعمت ہے. رحمان کا بندہ ہونا بھی ایک بڑی نعمت ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. میں محمد بن صالح العثیمین رحمہ اللہ کو جب پڑھ رہا تھا شیخ نے لکھا ہے انہم لم یکونوا عبادا للہ الا برحمت اللہ عز و جل. لکھتے ہیں کہ رحمان کا بندہ بننے کے لیے بھی اللہ عز و جل کی رحمت کی ضرورت ہے ورنہ تو کن کن کے بندے ہیں دنیا میں. بندے تو سب اللہ کے ہیں لیکن اپنے آپ کو منسوب کہاں کہاں کرتے ہیں. خود مسلمانوں میں کتنے لوگ ہیں جو اپنی نسبت اللہ کے علاوہ کتنے ناموں سے رکھے ہیں. سبحان اللہ. کیسے کیسے لوگ ہیں
इसलिए रहमान का बंदा बनना बड़ी अजीम नेमत है। अब्दुर्रहमान होना, अब्दुर्रहमान याद रखिए, इबादुर्रहमान जो लफ्ज़ है, एक रहे तो अब्दुर्रहमान है, बहुत सारे रहे तो उन्हीं को इबादुर्रहमान बोलेंगे, समझ रहे हैं? अब्दुर्रहमान का ही प्लूरल है ये, एक रहा तो अब्दुर्रहमान और बहुत सारे रहे तो इबादुर्रहमान। अल्लाह अकबर। उनकी जो पहली सिफत, यमशून आलल अर्द होना, गिने आप उंगली पर गिने इंशाअल्लाह ताला, वो सिफतें जो रहमान को पसंद हैं, अल्लाह को जो पसंद हैं, जो जमीन पर नरमी से चलते हैं, यमशून आलल अर्द होना, चाल में तवाजो रखते हैं, चलने में नरमी है, सुभान अल्लाह, चलने में क्या माना है इसका। वला तमशी फिल अर्द मराहा, कुरानी मजीद में एक दूसरी जगह पे अल्लाह ने कहा जमीन पर अकड़ कर ना चलो, इसलिए कि इन्नका लन तखरिकल अर्द वलन तबलुगल जिबाल तूला, तुम कितना भी अकड़ लो ना तुम जमीन को फाड़ सकते हो और ना तुम पहाड़ों की बुलंदी को पहुंच सकते हो, चलना। सुभान अल्लाह, सोच के देखिएगा, हमारे दीन में सबसे पहले जो अल्लाह को पसंद है, जो बताया गया है, वो चलना है। तुम्हारी चलन अच्छी हो, तुम्हारी चाल अच्छी हो, तुम्हारी चाल में तकब्बुर ना हो, अल्लाहु अकबर, चाल में तकब्बुर। और हदीस बयान की गई है, बैनमा रजुलिन रजुलुन यमशी वयत जल जल, बैनमा रजुलुन यमशी वयत जल जल, एक आदमी चल रहा था और किब्र से चल रहा था, अल्लाह ने उसे जमीन में धंसा दिया और क्यामत तक धंसता रहेगा, क्यामत तक धंसता रहेगा। आदमी को जो टखने के ऊपर कपड़ा पहनने का जो बताया गया है, आदमी को आजिजी आती है उसमें, और जो झाड़ते हुए जाते हैं वो एक तरीके की से किबर की अलामत है। पुराने जमानों में कहते हैं जितनी बड़ी रानी होती थी उसके पीछे का जो कपड़ा होता था उतना लंबा होता, पकड़कर चलते थे लोग कपड़ा उसका, किबर की अलामत, किबर की अलामत है। चलन बहुत बड़ी चीज है, कितना गहरा माना है, कितना गहरा माना है। हम कुछ लोगों को देखते हैं ये आयंट लेकर, आयंट लेकर थोड़ा क्या सीना बाहर आ गया, हाथ पैर क्या मजबूत हो गए, सुभान अल्लाह, इस कदर आयंटना है, इस कदर आयंटना है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ये चलने में आजीजी के साथ चलना। मैं इस बात चलने की आ रही है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसा चलते थे, हदीस में बयान किया गया है। कश्ती जैसे आगे पानी में जाती है, कभी सामने उसकी नोक ऊपर जाती फिर नीचे आती है, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चलने का अंदाज यही था। और ये भी कहते हैं कि लंबे लंबे कदम रखते थे, छोटे छोटे नहीं, कदम लंबे। तीसरी बात ये बताई गई है, जमीन पर मजबूत कदम रखते थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नौजवानों, अगर मोहब्बत है रसूल से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अकड़ना छोड़ो, चलन में तकब्बुर छोड़ो, सुभान अल्लाह, तुम हो गए अपनी जगह पर बॉडी गार्ड, तुम हो गए अपनी जगह पर, तुम्हारा सीना 36-50x6 इंच का होगा, मगर चाल में नरमी रखो, ये जरूरत है। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा और कुरान मजीद में अल्लाह ने भी कहा है। हाँ, एक बात अगर मैं या नहीं कहूँ तो फिर बात जो है पूरी मुकम्मल नहीं होगी। हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का कौल है, हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का कौल है, एक आदमी को हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने देखा, उमर अन्ना उमर रा शाब बन यमशी रुवाइदा, बड़ा मरियल की तरह चल रहा था। हजरत उमर ने कहा मा बालुक अंत मरीज, क्या हो गया, मरीज हो क्या भाई? قال لا يا امير المؤمنين, नहीं है, فعله بالدره, हजरत उमर ने कोड़ा उठाया, कहा सीधा चलो, यह भी नहीं है इसके अंदर, यह भी नहीं है, चलने में दरमियानी चाल। हाँ, वक्त जरूरत आदमी जल्दी चल सकता है, इसमें कोई हरज नहीं है। पहली चीज है जो बताई गई है, तकब्बुर के साथ ना चला जाए, पहली सिफत है। दूसरी सिफत जो कहा गया, सुभान अल्लाह, वइदा खातबहुमुल जाहिलून कालू सलामा, जाहिलों से मुलाकात करो तो सलाम करके निकल जाओ। अल्लाह ये मेरे और आपके अंदर ये सिफत पैदा फरमाए, 100 में से 90 पर 9 झगड़े ऐसे ही खत्म हो जाएंगे। जाहिल झगड़ा करने के लायक नहीं है, बहस के लायक नहीं है, बहसो मुबाहसे के लायक नहीं है। जब जान लो कि यह आदमी जाहिल है, इसमें दो लोग हैं, कुछ लोग हकीकत में जाहिल हैं, कुछ लोग पढ़कर जाहिल हैं, सुभान अल्लाह, बहस व मुबाहसा मत करो। कुरान ये कहता है इदा खातबहुमुल जाहिलून कालू सलामा, 20वें पारे में एक आयत आ रही है, उसमें एक वफ्द अल्लाह के नबी के पास आया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और कलीमा पढ़ के जब जाने लगा, अबू जहल से उसकी मुलाकात हुई। अबू जहल ने कहा लम अरा अहमक मिनकुम, तुमसे ज्यादा अहमक जमात मैंने नहीं देखा। अबू जहल ने कहा, वो वफ्द के लोगों ने कहा सलामुन अलैकुम, अबू जहल तुम पर सलामती हो, तुम अपना रास्ता देखो, हम अपना रास्ता देखो, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नरम बात कह के निकल जाओ, जाहिल के साथ
बहस मुबाहसा ना करो। इब्ने उसैमीन रहिमुल्लाह कहते हैं कि हां उसे लगे हम हार गए, कोई मसला नहीं है। जाहिल को अगर लगे कि हम हार गए, वो जाहिल है। इसलिए हमें हुक्म यह दिया जा रहा है, जोर से जितनी जोर से कीचड़ में पत्थर मारोगे, कीचड़ का फर्क होने वाला नहीं है, तुम्हें ही फर्क पड़ेगा, तुम्हारे ऊपर ही गंदगी गिरेगी। सुभान अल्लाह। दूसरी बात, तीसरी बात, मैंने पहले ही अल्लाह से दुआ कर लिया, अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आपको इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। तीसरी बात, सिफत ये बयान की गई है रहमान के बंदों की, यबीतून लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा। अल्लाहु अकबर। रहमान के बंदों की जो रातें कटती हैं वो सजदे में कटती हैं और क़ियामुल लैल में कटती हैं। अल्लाहु अकबर। ये सिर्फ रमज़ानुल मुबारक में नहीं मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये जिंदगी का मामूल होना चाहिए, ये जिंदगी का मामूल होना चाहिए। सुभान अल्लाह। सारी नमाज में ये दो अरकान बड़ी अहमियत के हामिल हैं। पूरी नमाज के अंदर सजदा और क़ियाम, अल्लाह ने जिसका जिक्र किया है, ये बड़ी अहमियत। अल-क़ियाम अशरफ बिज़िक्र ही व सुजूद अशरफ बिहैयती ही। सुभान अल्लाह। उलमा ने यह लफ्ज़ लिखा है, क़ियाम जिक्र के लिए सबसे अशरफ है और सजदा अपनी हैयत के एतबार से, अपनी शक्ल के एतबार से पूरी नमाज में सबसे अहम है। अल्लाहु अकबर। इसीलिए अल्लाह ने दो चीज़ों का नाम लिया, क़ियाम और सजदे का अल्लाह ने नाम लिया। रहमान के बंदों की रातें इसमें गुजरती हैं। चौथी सिफत, वह इबादत करते हैं, वह सजदों में रहते हैं, वह क़ियाम में रहते हैं, मगर उनमें गुरूर नहीं आता। किसका? इबादत का गुरूर नहीं आता। मैंने 18वें पारे में भी कहा था ये लफ्ज़, इबादत का गुरूर नहीं आता। अल्लाह ने कहा, वल्लदीन यकूलून रब्बना सिर्फ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्ना अज़ाबहा काना गरामा। रहमान के बंदे वो होते हैं जो अल्लाह से हमेशा यह दुआ करते हैं, अल्लाह हमसे जहन्नम के अजाब को तो फेरता रहे अल्लाह, इसलिए कि जहन्नम का अजाब चिमट जाने वाला है, चिमट जाने वाला है। इन्ना सात मुस्तकर व मुकामा, और जहन्नम ऐसी जगह है रहने के लिए बड़ी बदतरीन जगह है, मकाम के एतबार से बड़ी बदतरीन जगह है। सुभान अल्लाह। तहज्जुद भी पढ़ते हैं और तहज्जुद में अल्लाह से ये दुआ भी करते हैं, अल्लाह जहन्नम का अजाब हमसे फेर। और हर रात रमज़ान में अल्लाह ने यह मौका भी रखा है, अल्लाह तबारक व तआला गर्दनों को आज़ाद करता है, क्यों नहीं हम इस दुआ की पाबंदी करें जो रहमान के बंदों की दुआ। चार, पांचवीं सिफत, वल्लदीना इज़ा अनफ़क़ू लम युस्रिफ़ू व लम यक़तुरू व काना बैन ज़ालिका क़वामा। क्या बात है मेरे मुअज़्ज़ज़ दोस्त, क्या बात है। सुभान अल्लाह। रहमान के बंदे वो होते हैं जो जब खर्च करते हैं तो ना इसराफ करते हैं और ना बखीली करते हैं। वकाना बैन ज़ालिका क़वामा, इनका खर्च इसराफ और बखीली के बीच में होता है। बड़ी कला है ये, बहुत बड़ी सिफत है ये। अच्छे अच्छे मालदारों को भी नहीं है, गरीबों को भी नहीं है। आज है खा लो, इतना खा लो कि कल भिखारी बन जाओ, कल भिखारी बन जाओ। क्या बात अल्लाह ने जिक्र किया। सुभान अल्लाह। वल्लदीना इज़ा अनफ़क़ू, ये पांचवीं सिफत है, वो खर्च भी ऐसा करते हैं कि दरमियानी होता है खर्च उनका। अल्लाहु अकबर। ना इसराफ और ना बकीली, दो भी नहीं, ना बकील भी नहीं होते, इसराफ भी नहीं। सुभान अल्लाह। मैंने कई दिनों से ये वादा आपसे किया है कि इसराफ के बारे में मुझे कुछ कहना है आपके आपके ताल्लुक से, उसके ताल्लुक से आपके सामने। कुरानी मजीद में सूरह बनी इसराइल में अल्लाह ने कहा, इन्नल मुबज़्ज़िरीन कानु इख़वान अश्शयातीन, फजूल खर्ची करने वाले शैतान के भाई हैं। दो, तीसरा कुरानी मजीद में अल्लाह ने यह कहा है, ला तजअल यदक मगलूलतन इला उनुकिक, अपने हाथ को अपने गर्दन से बंधा हुआ भी मत रख और ना पूरी तरीके से खोल दे, नहीं दो भी नहीं हो, ना बखील और ना हद से ज्यादा इसराफ। कुरानी मजीद में सूरह आराफ में अल्लाह ने कहा, कुल वशरब वला तुसरिफ, ए आदम के बच्चों जब मस्जिद को जाओ तो जीनत को इख्तियार करो, और उसके बाद अल्लाह ने कहा खाओ पियो, इसराफ मत करो। क्यों? इन्नहु ला युहिब्बुल मुसरिफीन, अल्लाह इसराफ करने वालों से मोहब्बत नहीं करता है। मैंने पूरी आयतें तुम्हारे सामने पढ़ दी। एक बात मैं कह दूं, मैंने इससे पहले भी इसका जिक्र किया है, इसराफ किस किस में होता है? माकूलात में इसराफ होता है, मशरूबात में इसराफ होता है, और मलबूसात में इसराफ होता है। नहीं समझ में आई? नहीं बात समझ में नहीं आई? माकूलात में इसराफ, खाने पीने की चीजों में इसराफ, जरूरत से ज्यादा। आप मुझे बताएंगे हजरत, हम बताएंगे, आप तफसीर कीजिए, शादियों में क्या होता है, क्या होता है शादियों में? माकूलात में इसराफ, एक पैगंबर एक दाना नीचे गिर गया तो नीचे उतर रहे हैं, ऊपर चढ़ते हैं तो दिखता है, नीचे उतरते हैं तो नहीं दिखता, कई दफा ऊपर नीचे होते हैं। मेरे नबी उंगलियां चाटते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उंगलियां चाटते हैं और ये कहते हैं कि कौन से दाने के अंदर बरकत है नहीं मालूम। और एक तरफ हमारे पास फजूल खर्ची की हद है,
हद है फजूल खर्चे की। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। खाने पीने में, दूसरा पीने की चीजों में, खाने की चीजों में, पीने की चीजों में, ये तो हमारी समझ में आ गया। मलबूसात में भी इसराफ है, पहनने में भी इसराफ। एक वो हालत थी सहाबा के पास, इजार होती थी, ऊपर का कपड़ा नहीं है, फिर अल्लाह ने उनकी हालत अच्छी की। आज हमारी हालत यह है सुभान अल्लाह, हमारे पास इतने कपड़े हैं कि हम पहनते नहीं, हमारी कमर कभी मोटी हो गई है, हमारा बदन मोटा हो गया है, मगर दिल नहीं मानता किसी और को देने के लिए, सदखा करने के लिए दिल नहीं मानता। हम लोग उसको रखेंगे अपने पास यह सोच करके, दुबला बनूंगा फिर पहनूंगा, और खरीदता जाएंगे और खरीदते जाएंगे। इसराफ इसराफ, हजारों करोड़ों रुपए कपड़ों पर डाले जा रहे हैं, डाले जा रहे हैं, हर ईद में खरीदते हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मेरे भाई ये मैं नहीं कहता, उलमा की तफसीर है, तीन चीजों में इसराफ है। शैतान के भाई बनने से अपने आप को रोक के रखिए। एक हदीस सुन लीजिएगा, उसके बाद इंशाल्लाह तबारक व तआला बात आगे लेकर चलते हैं। ये पांचवी सिफत थी इसराफ के बारे में। अल्लाह तबारक, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अन अमर इब्न शुएब अन अबीहि अन जद्दीहि अन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال कुलू वशरबू वलबसू वतसद्दकू फी गैर मखीलत वला इस वला सरफ। जो अल्लाह दिया खाओ पियो, सदखा करो पहनो, मगर एक दो चीजें नहीं होनी चाहिए, तकब्बुर ना करो और इसराफ ना करो। तकब्बुर ना करो और इसराफ ना करो। क्या तकब्बुर, हम लोग पहनेंगे तो ब्रांडेड ही पहनते हैं, पहनो भाई, कौन मना कर रहा है, क्वालिटी पहनो, दूसरों के सामने तकब्बुर क्यों कर रहे हो। हम लोकल ब्रांड कभी इस्तेमाल करते ही नहीं। हाँ ठीक है, कफन भी ब्रांड का ही रखो अपने पास, पहले ही बोल के वसीयत में लिख दो रेमंड का ही चाहिए कफन, दूसरा मुझे चलेगा नहीं जी। किबर क्यों करते हो लोगों के सामने। अल्लाह के नबी ने फरमाया, जो अल्लाह ने दिया खाओ पियो पहनो, सदखा करो, सुभान अल्लाह, तकब्बुर ना करो, तकब्बुर ना। दूसरा लफ्ज नबी फरमाते हैं, इसराफ नहीं करो। फइन्नल्लाह युहिब्बु अन यरा निअमतहू अला अब्दिही, अल्लाह को पसंद है, अल्लाह ने दिया है तो उसकी नियमत अल्लाह उसके बदन पर देखना भी चाहता है। सुभान अल्लाह, बड़ी बात है, पहनना अल्लाह को पसंद है, पहनो, तकब्बुर नहीं होना चाहिए और इसराफ नहीं होना चाहिए। दूसरा मेरे मुअज्जज दोस्तों, याद रखो, अल्लाह ताला मुझे और आपको इस पर अमल के अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए, अल्लाह तौफीक अता फरमाए। कफा ले इब्न आदम, खाना कितना खाना है, नबी फरमाते हैं आदम के बेटे के लिए इतना खाना काफी है, अन युकिमन सुलबा, उसकी पीठ की हड्डी खड़ी रहे। उसके लिए नबी फरमाते हैं, सुलुसुन लिताअमिही व सुलुसुन लिशराबिही व सुलुसुन लिनफसिही, पेट को तीन हिस्सों में बांटो, एक हिस्सा खाना, एक हिस्सा पानी, एक हिस्सा खाली छोड़ो सांस के लिए। अगर इतना आज मुसलमान कर लिया, 60-70% बीमारियों से नजात पा जाएगा, 60-70% बीमारियां खत्म हो जाएंगी इंशाल्लाह। क्या है डाइटिंग, डाइटिंग क्या है मेरे भाई, डकार देने के लिए जगह नहीं रहती, इतना हम खा रहे हैं, और माफ कीजिएगा रमजान में तो जरा बढ़कर ही खा रहे हैं। अल्लाह खिला रहा है, हम खा रहे हैं, ये बोल बोल के खा रहे हैं, ये बोल बोल के खा रहे हैं। इस हदीस पर अमल कीजिए, कितने मसले हल हो जाएंगे, सोच के देखिए। और अरबी का एक लफ्ज में बोलकर बात इंशाअल्लाह ताला आगे लेकर जाता हूं, इसलिए कि वक्त हमारे पास नहीं है। मुद्दा रिजलिक अला कदरि लिहाफिक, चादर कितनी है पैर उतने फैलाओ, अरबी में है ये देखो, मुद्दा रिजलिक अला कदरि लिहाफिक। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए थे, एक सहाबी आए, निकाह का मसला था, लंबी हदीस है। उनसे अल्लाह के नबी ने पूछा, तुम्हारे पास क्या है महर में देने के लिए। तो उन्होंने कहा, कुछ भी नहीं है, एक कठोरा है और एक लिबास जो पहना हुआ हूं। कहा, कठोरा दे दोगे तो खाओगे किसमें, पहने जो लिबास पहने हो उसको दे दोगे तो पहनोगे क्या, जाओ कुछ ढूंढ के लाओ। वो कहे, कुछ भी नहीं है। उस सहाबी से भी महर जो एक शर्त है निकाह की, अल्लाह के नबी ने यह नहीं कहा इस्तगरिज इस्तगरिज मिन इख्वानिकल मुस्लिमीन, जाओ किसी से कर्ज लेकर आ जाओ, नहीं कहा। किसके लिए, किसके लिए, महर के लिए। कभी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं फरमाया, हां यह फरमाया, वलो खातम मिन हदीद, सुभान अल्लाह, अगर तुम्हारे पास लोहे की एक अंगूठी है वो भी लेकर आ जाओ, मगर कर्ज मांग कर लाओ कभी नहीं। पैर चादर जितनी है, अल्लाह मुझे और आपको इसकी तौफीक अता फरमाए। छठवीं बात, उनकी जो सिफत बयान की, वल्लदीन ला यदउना मा अल्लाह, रहमान के बंदे वो हैं जो अल्लाह के साथ किसी दूसरे को नहीं पुकारते। अल्लाह हमें सारी जिंदगी भर इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इस पर मजीद मुझे बोलने की जरूरत नहीं। सातवीं सिफत, वला यक्तुलून नफ्स अल्लती हर्रम अल्लाह इल्ला बिल हक, रहमान के बंदे कभी किसी को जान से नहीं मारते।
सुपारी किलर नहीं होते। हाँ, सबको मार दिए, 10-20-50 मर्डर कर दिए। अब उसके बाद साहेब हज को भी जाकर आ गए। अब लोग उनको क्या नामों से पुकारते हैं, अभी देखो इनका। अल्लाह 99 खता यकीनन माफ करता है, यकीनन माफ करता है मेरे भाई, मगर ऐसी नियतें कर करके मारने वालों को, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कत्ल कोई अच्छी चीज नहीं है हमारे दीन के अंदर, और रहमान के बंदे कभी कत्ल नहीं करते। मैंने इससे पहले तफसीर में कत्ल के बारे में बताया हूं, मैं 6वें पारे की तफसीर में, मोमिन का भी नहीं कत्ल, जिम्मी का भी कत्ल नहीं, मुआहिद का भी कत्ल नहीं, मुस्तामिन का भी कत्ल नहीं। सुभान अल्लाह, ये चार किस्म के लोग हैं, मोमिन का भी नहीं करते, जिम्मी का भी नहीं करते, मुआहिद का भी नहीं करते, और मुस्तामिन का भी नहीं। किसी वक्त पर इंशाअल्लाह तबारक व तआला ये चार के नामों की तफसीर में करूंगा। 8वें नंबर पर वला यज़नून, रहमान के बंदे जिना नहीं करते, जिना के करीब नहीं जाते। हाँ, हमारा दिल अच्छा है, इसलिए हम रात भर चैटिंग करेंगे, हम दावत करेंगे, हम किससे, चैटिंग में हम दावत करेंगे, फिर पता चलता है भाग गए उनके साथ ही जी। हम चैटिंग में दावत करेंगे, नहीं चलेगा। जिना के करीब ले जाने वाली कोई भी चीज रहमान के बंदे नहीं करते। वला यज़नून, 9वीं सिफत, वल्लज़ीना ला यशहदून अज़्ज़ूर, कभी भी वो गंदी जगहों पर हाजिरी नहीं देते, नाजेबा जगहों पर जाते नहीं। अगर कोई ऐसी चीज उनकी निगाहों के सामने आ भी गई तो वहां से सरफे नजर करके निकल जाते हैं, वहां से निगाह नीचे रखकर निकल जाते हैं। ये रहमान के बंदों की सुभान अल्लाह 9वीं सिफत बयान की गई। मैं इसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मैंने नोट की है, वो आपके हवाले कर मैं आगे बढ़ूंगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हदीस सही है, मुस्नद अहमद की हदीस है, जो शख्स अल्लाह पर और यौम आखिरत पर ईमान रखता है वह उस दावत में शरीक ना हो जिसमें शराब का दौर चले। समझ रहे हैं, 5 स्टार में दावत है, 7 स्टार में दावत है, 7 में वेन के, वाइन बोलते, वेन बोलते पता नहीं, वाइन उसके बोतल्स भी रखे गए हैं, शान से कहते हैं। नबी ने कहा उसमें नहीं जाए जिसका ईमान अल्लाह पर है और यौम आखिरत पर है, और बहुत सारी अहादीस हैं, उस जगह पर हम नहीं जा सकते। सुभान अल्लाह। 10वीं बात, वइदा मर्रू बिल्लग्वी मर्रू किरामा, ऐसा काम नहीं करते रहमान के बंदे, मैंने 18वें पारे में भी कहा है, जिसका ना दुनिया में फायदा है और ना आखिरत में फायदा है। सुभान अल्लाह। 11वीं चीज, इदा ज़ुक्किरू बि आयाति रब्बिहिम लम यखिरू अलैहा सुम्मा व उमियाना, जब अल्लाह की आयतों से उन्हें नसीहत की जाती है तो वह अंधे बनकर, बहरे बनकर गिर नहीं जाते। समझ रहे हैं आप, समझ रहे हैं। इसका पहला माना यह है जो इब्ने मोहम्मद बिन सालिह इब्ने उसैमीन रहमहुल्लाह ने किया है, मनंत तअमुरुनी मनंत हत्ता तनहानी अना अकबरु मिनक, कौन भी तुम मुझे नसीहत करने वाले, तुम कौन हो मुझे बोलने वाले। कुरान की आयत जब पढ़ी जाती है तो रहमान के बंदे ऐसा नहीं बोलते, मैं तुमसे बड़ा हूं, नहीं बोलते। आजकल के तुम पट्टे हो, नहीं बोलते। तुम 150 साल से आए हो, नहीं बोलते। रहमान के बंदे, अच्छा अल्लाह की बात है, सर झुकाते हैं, सर झुकाते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। एक छोटा सा किस्सा मैं आपके सामने बोल देता हूं। शेख इब्ने बाज रहिमहुल्लाह जामिया इस्लामिया में पढ़ा रहे थे, वाइस चांसलर थे, कहते हैं एक आदमी था जो बैतुल खला साफ करता था जामिया इस्लामिया में, टॉयलेट साफ करता। उसके बाद उसकी आदत थी कि वो रोजाना टॉयलेट साफ करने के बाद शेख बिन बाज रहिमहुल्लाह की कैबिन में जाता, शेख उसे कोई कुरान की आयत, कोई हदीस बताते, कुछ गुफ्तगू होती, उसके बाद वो चला जाता। शेख की आदत थी कि कमजोर से कमजोर इंसान से भी वो पूरे शौक के साथ, पूरे एहतराम के साथ मिला करते थे। एक दिन उसने देखा कि वो साहब जो थे, जो बैतुल खला साफ करने वाले साहब थे, उन्होंने देखा कि जो है तलबा, जो जामिया इस्लामिया में पढ़ने वाले तलबा हैं, नमाज का वक्त हो गया है और अजान हो गई है, वो अपने अपने कामों में मशगूल हैं। ये साहब ने जो है वो तलबा से कहा, आप चलिए नमाज के लिए, अजान हो गई है। तो तलबा ने उनसे कहा, क्या कहा तलबा ने, तुम्हारा काम क्या है, तुम्हारा काम क्या है, बैतुल खला साफ करो और चलते बनो, हम हमसे बोल रहे हो। सुभान अल्लाह। बड़ी दिल को तकलीफ हुई वो साहब को, वो बिन बाज के पास गए, उन्होंने शिकायत की, मेरे दिल को बड़ी तकलीफ पहुंची, बच्चों ने ऐसा कहा है। शेख बिन बाज रहिमहुल्लाह ने उनको बुलाया, बच्चों को, और कुरान की आयत पढ़ी। वइदा क़ील लहु तक़िल्लाह, और जब उससे कहा जाता है अल्लाह से डर, अख़दतुल इज्जत, तो इज्जत बीच में आ जाती है। अल्लाहु अकबर, इज्जत बीच में आ जाती है, तुम कौन मुझे बोलने वाले। रहमान के बंदे ऐसे नहीं होते,
जब उन्हें मुतनब्बे किया जाता है तुम्हारे अंदर ये कमजोरी पाई जाती है तो वह सरे तस्लीम खम कर देते हैं और मुतनब्बे करने वाले का शुक्रिया अदा करते हैं। बारहवीं सिफत वल्लदीना यकूलूना रब्बना, वो दुआएं मांगते हैं और दुआएं क्या मांगते हैं, वो रब्बना हबलना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता आयुन वजअलना लिलमुत्तकीन इमामा, ए अल्लाह हमारी बीवियों को और हमारे बच्चों को हमारी आंखों की ठंडक बना, ठंडक बना, सिर्फ उनको ठंडक नहीं अल्लाह मुझे भी मुत्तकियों का इमाम बना। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। बीवी कब आंखों की ठंडक बनती है, तकूनु ज़ौजत कुर्रता आयन लिज़ौजिहा व ज़ौज कुर्रता आयन लिज़ौजतिही इज़ा क़ामा बिमा यजिबु अलैहिमा फी दीनिल्लाह। उलमा का कौल है बीवी शौहर के लिए आंखों की ठंडक और शौहर बीवी के लिए आंखों की ठंडक उस वक्त बनते हैं जब दोनों उस चीज को अदा करें जो अल्लाह ने दोनों पर वाजिब किया है। अल्लाह अकबर, और कोई तीसरा रास्ता नहीं है, और कोई तीसरा तरीका नहीं है। बच्चे आंखों की ठंडक कब बनते हैं, सुभान अल्लाह, सब सारी दुनिया चाहती है, मुसलमान हिंदू सब चाहते हैं, कब बनते हैं बच्चे आंखों की ठंडक, सुभान अल्लाह, जब बचपन में उनकी दीनी तरबियत की जाए। और खुद आदमी जो है वो इमाम बने मुत्तकियों का, मुत्तकियों का इमाम क्या माना है इसका, सुभान अल्लाह, मुत्तकियों का इमाम किसे कहते हैं, ये मेरे तरफ से इंशाल्लाह आज का होमवर्क होगा आपके लिए। मुत्तकियों का इमाम कौन है जो कुरान की इस आयत में कहा गया है, ये मजामीन है मुअज़्ज़िज़ सामीन। वक्त बहुत होता चला है, चूंकि मुख्तसर तफसीर हमारा टॉपिक होता है इसलिए मैंने मुख्तसर इसके बारे में बयान किया है। इसके बाद जो आयत करीमा मुझे आपके सामने बयान करनी है मुअज़्ज़िज़ सामीन हजरात, सूरत शुआरा की है, 227 आयतों की यह सूरत, मक्की सूरत, सुबहान अल्लाह, सूरतुल जामिया भी इसको कहते हैं, बड़ी सूरत है, सुबहान अल्लाह। इस सूरत के अंदर सुबहान अल्लाह जो शायरों के बारे में बयान किया गया है, एक आदमी शायर रहा तो अरबी में उसको शायर कहते हैं, और बहुत सारे रहे तो उसको शुआरा कहते हैं, उसको शुआरा, उसी के नाम से यह सूरत है कुरान मजीद की, सूरतुस शुआरा। हमारे दीन में शायरी का हुक्म क्या है, इन आयतों में उस हुक्म को बयान किया गया है। आयत नंबर 220 पर 4 सूरा सूरतुश्शुआरा, आयतें इस तरीके से हैं, वश्शुआरा यत्तबिउहुमुल गावुन अलम तरा अन्नहुम फी कुल्लि वादी यहीमुन व अन्नहुम यकूलून मा ला यफअलून, वश्शुआरा यत्तबिउहुमुल गावुन, शुआरा वो लोग हैं जिनकी इत्तिबा गुमराह लोग ही करते हैं, कुरान कहता है। अलम तरा अन्नहुम, क्या आपने देखा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक शायर लोग, फी कुल्ली वादी यही मुन, हर वादी में घूमते रहते हैं, हर टॉपिक पर बोलने की कोशिश करते हैं। वह अन्नहुम यकूलूना माला यफालून, और उनकी एक तीसरी आदत बयान की गई है, वह सब कुछ बोलते हैं जो खुद करते नहीं। डॉक्टर इकबाल ने एक लफ्ज कहा, इकबाल बड़ा उपदायक है, दिल बातों में मोह लेता है, गुफ्तार का गाजी बन तो गया, किरदार का गाजी बन ना सका, सुभान अल्लाह। वह सब बोलते हैं जो करते नहीं, हां इसमें कुछ नेक भी हैं, अल्लाह ने मना उसको अलग किया, इल्लल्लज़ीना आमनू, शायरों में अच्छे शायर भी हैं, ईमान वाले, नेक अमल करने वाले, अल्लाह का जिक्र करने वाले और जुल्म के बाद उसका इंतकाम लेने वाले, ये अल्लाह तबारक व तआला ने पूरी बातों को अल्लाह ने समझाया, सारी बातों को 24वें नंबर की आयत से लेकर 220 पर 220 पर 4 से लेकर 220 पर 7 तक जो आयतें बयान की गई हैं हमारे दीन के अंदर, हमारे कुरान मजीद सूरह शुआरा के अंदर, वो शायरी के बारे में। आपने आयतें सुन ली अल्हम्दुलिल्लाह। अभी चलिए कुछ अहादीस हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन अहादीस को बयान किया है, मैं वो अहादीस आपके सामने पढ़ता हूं गंदी शायरी के बारे में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है, सही बुखारी हदीस नंबर 6155 6155, ला अयमतलिया जौफु अहदिकुम कैहा खैरुन लहू मिन अयमतलिया शुअरा, किसी के पेट में खय जमा हो जाए यह बेहतर है इस बात से, या पीप जमा हो जाए यह बेहतर है इस बात से कि वो अपने शे अपने पेट के अंदर वो शायरी को जमा करे। याद रखते नहीं शायरी, शायरी याद रखते नहीं, दीवान होता है गंदी शायरी का, और इनकी कोई बेहयाई की हद होती है, शायरों की बेहयाई की हद होती है, ना मां की तमीज ना बहन की तमीज, सबके सामने बेहया होते हैं। ऐसी शायरी जिसमें सिर्फ बेहयाई हो और जिसमें जज्बात को भड़काना हो, ऐसी शायरी के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया है। याद रखिएगा, मोबाइल फोन के अंदर जो लोग शायरी को भर के रखे हुए हैं, जिनकी मेमोरी भरी हुई है गानों से, सुभान अल्लाह,
शायरी से, गंदी शायरी से वो याद रखें, इससे बेहतर है कि वो कह को भरें जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लफ्ज़ फरमाया है। दूसरा, अच्छी शायरी के बारे में अल्लाह के नबी क्या फरमाते हैं। وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाजी ही मुजिब्रील माक। हसन इब्ने साबित एक शायर थे सहाबा इकराम में, उनसे अल्लाह के नबी ने फरमाया आप हाजी हिम वो जिब्राइल माक, आप उनका जवाब दीजिए, काफिरों का जबान से जवाब दीजिए, जिब्राइल आपके साथ हैं। सुभान अल्लाह, जिब्राइल आपके साथ हैं। एक और हदीस अब्दुर्रहमान बिन काब बिन मालिक अनबी ही वो रिवायत करते हैं, अन्नहु क़ाला लिन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने आकर अल्लाह के नबी से पूछा, इन्नल्लाह अज़्ज़ा वजल क़द अंज़ला फ़िश शेर मा अंज़ल, अल्लाह ने शेर के बारे में आयतें उतारी हैं, अल्लाह के नबी आप जरा बताइए क्या है इसका मतलब। नबी ने कहा, इन्नल मुमिना युजाहिदु बिसैफिही व लिसानिही, मुसलमान अपनी तलवार से भी जिहाद करता है और अपनी जबान से भी जिहाद करता है। और अच्छी शायरी जो है वो जैसे तलवार और तीर से जिहाद है, वैसे वो जबान का जिहाद है। सुभान अल्लाह, इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छी शायरी की तारीफ फरमाई। एक हदीस सही मुस्लिम 2501 हदीस का नंबर है, कितनी बेहतरीन हदीस है। इब्न अब्बास कहते हैं, अन्ना अबा सुफियान सखर बिन हरब, अबू सुफियान सखर बिन हरब जब मुसलमान हुए, वो आए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, कहा या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल, तीन चीज़ें ऐसी हैं जो मैं आपसे मांगने आया हूँ। सलासुन, तीन चीज़ें हैं। कौला नाम, नबी ने कहा मांगिए इंशाल्लाह। कौला मुआविया कातिबन बैना यदी, मेरे बेटे मुआविया को आप अपने साथ रखिए, ये कातिब बना के रखिए, लिखना जानते हैं, कातिबे वही हैं हजरत मुआविया, वही लिखा करते थे। सुभान अल्लाह। कौला नाम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अपने साथ रख लिया। कौला व तो अमिरुनी हत्ता उकातिल अल-कुफ्फार कमा कुंत उकातिल अल-मुस्लिमीन, जैसे मुसलमानों के साथ मैं लड़ता रहा आज तक, आज के बाद जितनी मेरी जिंदगी है आप मुझे हुक्म दीजिए, मैं काफिरों के साथ लड़के गुजारूंगा, इसके बजाय वो बराबर हो जाए। कौल नाम, खुद रावी कहते हैं, वह जकर सलासा, तीसरी चीज बताई जो मेरे जहन में नहीं है। अल्लाह अकबर, ऐसे ही लफ्ज़ वज़कर सलासा, तीसरी चीज सही मुस्लिम की हदीस है। इन तमाम अहादीस से ये बात मालूम होती है, गंदी शायरी, गंदे गाने ये हमारे अंदर नहीं होने चाहिए, इससे निफाक पैदा होता है, इससे जो है इतनी गंदी बात अल्लाह के नबी ने, सुभान अल्लाह, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको कहा है कि ये इससे बेहतर है कि अपने पेट के अंदर आदमी कह को भर ले, पीप को भर ले। सुभान अल्लाह। इसलिए मौजूद सामीन हजरात, आप जहन में रखिए इस बात को, गंदी शायरी से दूर रहिए, गंदे गानों से दूर रहिए, अल्लाह सुबहान तआला हमको इससे दूर रखे। मौजूद सामीन हजरात, इसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह एक दो तीन बातों पर अपना दर्स इंशाअल्लाह तआला हम खत्म करेंगे। काफ़ी बातें अल्हम्दुलिल्लाह हुई हैं, जैसे मैंने सरसरी मजामीन बताते हुए आप भाइयों और बहनों के सामने ये वादा किया था, कल्ब सलीम क्या है, कल्ब सलीम किसको कहते हैं, और उससे पहले की जो आयतें हैं, तकरीबन इससे पहले की सात आयतें, 80 पर 3, 80 पर 4, 80 पर 5, 80 पर 6, 80 पर 7, 80 पर 8 और 80 पर 9, इतनी जो आयतें हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तस्किरा इसमें किया गया है, इनके वालिद का तस्किरा किया गया है और कल्ब सलीम का तस्किरा किया गया है। मुख्तसर तफसीर इसके बारे में कर लेते हैं। रब्बी हबली हुक्म वालहिक़नी बिस्सालिहीन, अल्लाह तबारक व तआला तू मुझे हुक्म अता फरमा और नेक लोगों के साथ मिला दे। वजअल्ली लिसाना सिदकिन फिल आखिरीन, अल्लाह तआला बाद में आने वाले लोगों में मेरा अच्छा जिक्र तो बाकी रख। वजअल्ली मिन वरसति जन्नतिन नईम, सुभान अल्लाह, अल्लाह तआला मुझे तो जन्नतुन नईम के वारिसों में शामिल फरमा दे। वग़फिर लि अबी इन्नहु काना मिन अद्दाल्लीन, अल्लाह मेरे बाप को माफ फरमा दे, वो गुमराह लोगों में से थे। वला तुख्ज़िनी यौम युबअसून, जिस दिन तू सबको उठा के खड़ा करेगा रोज़े क़ियामत, मुझे तो रुसवा ना कर। यौम ला यन्फ़ऊ मालुन वला बनून, जिस दिन ना माल काम आएगा और ना बच्चे काम आएंगे। इल्ला मन अतल्लाह बिकल्बिन सलीम, सिवाय उस इंसान के जो कल्ब सलीम लेकर के आएगा। मौजूद सामीन हजरात, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तस्किरा है। दो बातें ये सात आयतों से मुझे आपके सामने बयान करनी है। पहली बात, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद का तस्किरा है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उनके लिए दुआ किया, इसका तस्किरा है, और क़ियामत वाली हदीस का तस्किरा है। सही बुखारी हदीस नंबर 3350, इसमें यह हदीस मौजूद है, सही बुखारी में यह हदीस मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। हदीस के रावी, पहली हदीस के अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं, और फरमाते हैं अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, यल्का इब्राहिम अबाहु आज़र यौम अल-क़ियामा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम रोज़े क़ियामत अपने वालिद से मुलाकात करेंगे और वालिद के चेहरे के ऊपर क़तरतुन ग़बरतुन, पूरा चेहरा गर्द आलूद होगा, चेहरे के ऊपर
فَيَقُولُ لَهُ إِبْرَاهِيمُ, ابراہیم اپنے والد سے کہیں گے, أَلَمْ أَقُلْ لَكَ لَا تَعْصِينِي, میں نے تم سے نہیں کہا تھا میری نافرمانی مت کرو. فَيَقُولُ أَبُوهُ, تو ان کے والد صاحب ان سے کہیں گے, الْيَوْمَ فَالْيَوْمَ لَا أَعْصِيكَ, آج میں تمہاری نافرمانی نہیں کروں گا. فَيَقُولُ إِبْرَاهِيمُ, ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کہیں گے, يَا رَبِّي, اے میرے پروردگار, إِنَّكَ وَعَدْتَنِي, تو نے مجھ سے وعدہ کیا ہے, اللہ تُخْزِينِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ, کہ تو مجھے رسوا نہیں کرے گا اس دن جس دن تو سب کو اٹھائے گا روز قیامت. فَأَيُّ خِزْءٍ أَخْزَى مِنْ أَبِي الْأَبْعَدِ, اس سے بڑھ کر کیا رسوائی ہے میرے والد سے بڑھ کر. فَيَقُولُ اللَّهُ تَعَالَى, اللہ تعالیٰ کہے گا, إِنِّي حَرَّمْتُ الْجَنَّةَ عَلَى الْكَافِرِينَ, اے ابراہیم جنت کو میں نے کافروں پہ حرام کر دیا ہے. ثُمَّ يُقَال, پھر کہا جائے گا, یا ابراہیم مَا تَحْتَ رِجْلَيْكَ, اپنے پیروں کے نیچے دیکھو. فَيَنْظُرْ, ابراہیم دیکھیں گے, فَإِذَا هُوَ بِذِيقٍ مُتَلَطِّخٍ, تو ایک بچو جس کو کہتے ہیں جانور ہے, آپ دیکھیے گا وہ چیکڑ میں لپٹا ہوا جانور پیروں کے نیچے دکھے گا. فَيُوخَذُ بِقَوَائِمِهِ, اس جانور کے پیروں کو اٹھایا جائے گا, پکڑا جائے گا. فَيُلْقَى فِي النَّارِ, اور جہنم میں پھینک دیا جائے گا. معزز سامعین, یہ حدیث میں نے پڑھا, میں نے نمبر بھی تمہارے سامنے کہی, اس حدیث کی جو 17-18 جتنے بھی میرے پاس ہیں, صحیح بخاری میں دو جگہ پر یہ حدیث موجود ہے, سبحان اللہ, اور اسی طریقے سے نسائی کے اندر بھی یہ حدیث موجود ہے. تو حدیث صحیح ہے, حدیث صحیح ہے. ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اتنے بڑے پیغمبر, اتنے عظیم پیغمبر, ان کے والد صاحب ایمان لے کر کے نہیں آئے ہیں, عمل صالح نہیں ہے, تو وہ بچا نہیں پا رہے ہیں, وہ بچا نہیں پا رہے ہیں. آج ہی کے پارے کے اندر میں اس کو بھی آپ کے ساتھ ملا دینا چاہتا ہوں, اس کے ساتھ وقت کی کمی کی بنیاد پر اس کو ملا لیں گے انشاءاللہ. وانذر عشیرتک الاقربین, آج ہی کے اندر یہ بھی آیت کریمہ موجود ہے, وانذر عشیرتک الاقربین, آیت نمبر 214 اور آیت نمبر 215. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ نے کہا تھا, آپ اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈرائیے. آپ نے ڈرایا, آپ کے ڈرانے کا جو انداز ہے وہ انداز یہ تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب یہ آیت نازل ہوئی, صفا کی پہاڑی پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چڑھے اور آپ نے یہ کہا, یا صباح یا صباح, یہ وہ لفظ ہے جب کوئی قوم کسی پر حملہ کرتی تو لوگ بولا کرتے تھے زور سے تاکہ لوگ تیار ہو جائیں. یا بنی عبد المطلب, یا بنی فہر, یا بنی لبائی, نام لے کر خاندان کے لوگوں کو اللہ کے نبی کہتے ہیں. ارائیتم لو اخبرتکم ان خیلا بفصح هذا الجبل, اگر میں کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے سے گھوڑ سواروں کی ایک جماعت آ رہی ہے تمہیں مارنے کے لیے, میری بات مانو گے؟ سب نے کہا, ہم مانتے ہیں, ما جربنا علیک کذیبا, آج تک آپ نے جھوٹ نہیں کہا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی لفظ کہا, سبحان اللہ, میں تمہیں عذاب روز قیامت کے عذاب سے ڈرا رہا ہوں. یا فاطمہ بنت محمد, اے محمد کی بیٹی, بیٹی فاطمہ. یا صفیہ بنت عبد المطلب, اے عبد المطلب کی بیٹی صفیہ, سبحان اللہ, رضوان اللہ علیہن اجمعین. یا بنی عبد المطلب, اے عبد المطلب کے خاندان کے لوگوں, لا املک لکم من اللہ شیئا, میں روز قیامت تمہارے کچھ کام نہیں آؤں گا. سلونی من مالی ما شئتم, میرا مال اگر کچھ ہے دنیا میں پوچھو, میں تمہیں دے سکتا ہوں, قیامت کے روز میں تمہارے کام نہیں آؤں گا. یہ نبی کہہ رہے ہیں, صحیح مسلم کی حدیث, صحیح بخاری کی حدیث, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کہہ رہے ہیں. ایک اور چیز اس سے پہلے میں نے تمہارے سامنے کہا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, ابو طالب سے بڑھ کر دنیا میں کون ہے جو نبی سے محبت کریں گے؟ نبی کی جگہ پر اپنے بیٹے کو سلانا اور یہ کہنا کہ مرا تو میرا بیٹا مر جائے, دشمن مارے تو میرے بیٹے کو مار دے, وہ 3 سال جو شعب ابی طالب کے گھاٹی میں تھے, نبی نہ مرے, اللہ اکبر, اتنا چاہنا, اتنی محبت. اگر صرف محبت کی بنیاد پر کوئی شخص جنت میں جا سکتے تو وہ ابو طالب چلے جاتے. محبت کے ساتھ ساتھ ایمان بھی چاہیے اور عمل بھی چاہیے, ایمان بھی چاہیے اور عمل بھی چاہیے. اتنا بڑا قصہ ہمیں ان آیتوں سے نکلتا ہے. دوسرا, قلب سلیم کیا ہے جو کامیابی کی دلیل ہے روز قیامت؟ معزز سامعین, یہ آیت نمبر 80-9 ہے. قلب سلیم کسے کہتے ہیں؟ میں ذرا اس کی تفسیر اب بھائیوں اور بہنوں کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں. سالمن من الدنس والشرک, سالمن من الدنس والشرک, دو باتوں سے جو دل صاف ہے اسے قلب سلیم کہتے ہیں. پہلی چیز, شرک سے پاک ہو, اور دوسری چیز, سبحان اللہ, ہر طریقے کی گندگی سے پاک ہو. لوگوں کو چہرہ صاف رکھنے کی بڑی فکر لگی رہتی ہے, کیا کیا نہیں لگاتا آدمی, اللہ اکبر, کچھ فنسن اگر, کچھ پمپلس اگر آ جاتے ہیں, سبحان اللہ, کتنا پریشان ہو جاتا ہے. کتنے لوگ پوچھتے ہیں سن الرجک سے کبھی چہرے کا رنگ کم ہو گیا, کیا ایسے ہو گیا, ایسے ہو, ارے میرے بھائی, چہرے کو مار گولی, دل کو صاف رکھ.
दिल में इतना कीना, कपट, बुग्ज, हसद, दूसरों के खिलाफ तकब्बुर भर लिया है और चेहरा गोरा रखा है, फायदा क्या है? अल्लाह चेहरे देखता है? इन अल्लाह ला यंदुरु इला सुवरिकुम वला इला अजसामिकुम, अल्लाह तुम्हारी सूरत और तुम्हारे जिस्म को नहीं देखता, तुम्हारे दिल को देखता है। दिल पाक रखो किससे? दनस, गंदगी से, शिर्क से। मोहम्मद बिन सीरीन कहते हैं, अलकल्बुल सलीम أن يعلم أن الله حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور। तीन चीजें दिल में हो, अल्लाह हक है, क़यामत आने वाली है और जो भी कब्र में है अल्लाह एक दिन उठा के खड़ा करेगा। ये जिसके सीने में है वो कल्ब सलीम रखता है, वो कामयाब होगा। इब्न अब्बास कहते हैं, कल्ब सलीम से मुराद यशहद अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह, जिसके सीने में इस बात की गवाही है अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वह कल्ब सलीम है। मुजाहिद और हसन कहते हैं, कल्ब सलीम से मुराद शिरक से पाक हो। सईद बिन मुसय्यिब बहुत बड़े मुहद्दिस कहते हैं, अलकल्बुल सलीम हुवल कल्बुस सहीह वहु कल्बुल मुमिन लिअन्न कल्बल काफिर वल मुनाफिक मरीज। सुभान अल्लाह, सारी बातें कल्ब सलीम में मौजूद हैं। सारी बातें अहसनुल बयान के मुसन्निफ लिखते हैं, सारी बातें इसमें शामिल है। अल्लाह से दुआ कीजिए, अल्लाह तबारक व तआला हमें कल्ब सलीम बनाए। आज के दर्स की आखिरी बात, जैसे मैंने आप भाइयों से अल्हम्दुलिल्लाह वादा किया है, आखिरी बात यह है मौजूद दोस्तों, सूरह नमल है। नमल है, एक सूरत गुजरी है और हुदहुद का वाकिया है। नमल और हुदहुद का वाकिया है, इसके साथ हम आज की बात को इंशाअल्लाह तबारक व तआला पाए तकमील को लेकर जाएंगे। आयत नंबर 18 सूरह नमल, नमल कहते हैं चूंटी को, सुभान अल्लाह, नमल कहते हैं चूंटी को। आयत नंबर 18 में इसका जिक्र किया गया है, चूंटी का जिक्र किया गया है 18वें नंबर की आयत में। मैं आयत पढ़ता हूं आपके सामने और उसके बाद इंशाअल्लाह तबारक व तआला दो बातों के साथ आज का दर्स इंशाअल्लाह मैं खत्म कर लेता हूं। आयत यह है, वहुशिरा लिसुलेमान जुनूदुहु, सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए जो लश्कर तैयार किया गया था वो जिन्नों में से भी था, इंसानों में से भी था और परिंदों में से था। फहम यूजाउन, उनकी हाजिरी होती थी, समझ रहे हैं, हाजिरी। हत्ता इदा अतौ अला वादिन नमल, जब सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर एक चूंटियों की एक वादी पर से गुजरा, एक गांव पर से, करिए पर से, कालत नमलतु या अय्युहा नमलुत खुलू मसाकिनकुम, एक चूंटी ने सारी चूंटियों से कहा, अय मेरी चूंटियों अपने अपने सुराखों में चली जाओ, ऐसा ना हो कि सुलेमान और उनका लश्कर लाइलमी में तुम्हें कुचल दे, तुम्हें रौंद के चला जाए। सुभान अल्लाह, सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जब चूंटी की इस बोली को सुना, फतबस्सम वाहिकम मिन कौलिहा, मुस्कुराने लगे और अल्लाह से कहे, अय मेरे रब, तूने जो मुझे नियमत दी है मुझे तौफीक दे कि मैं तेरी नियमतों की शुक्रगुजारी करूं और जो मेरे वालिदैन पर तूने जो नियमतें की हैं मैं उसकी शुक्रिया अदा करूं, इसकी तू मुझे तौफीक दे और तौफीक दे कि मैं ऐसा नेक अमल करूं जिससे तू राजी हो जाए। अय अल्लाह मुझे अपनी रहमत में तू दाखिल आता फरमा और अपने नेक बंदों में मुझे दाखिल आता फरमा। ये आयतें हैं मौजूद सामीन हजरात, 18वें और 19वें नंबर की आयत में चूंटी का जिक्र है। सबसे पहली चीज, सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में ये जो लफ्ज जिक्र किया गया है, सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से ये दुआ मांगा, वहब ली मुल्क ला यंबगी ली अहद मिन बादी, मुझे ऐसी बादशाहत दे अल्लाह मेरे बाद किसी को ऐसी बादशाहत ना मिले। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा लम्मा हम्मा अन यकबिद अला शैतान, एक जिन को आपने पकड़ने की कोशिश की, कहा बांध के रखें, कहा जकर तो कौल आखिर सुलेमान, मैंने हजरत सुलेमान की बात याद किया और उसे मैंने छोड़ दिया। सुभान अल्लाह, अल्लाह ने इन पर नियामत, अल्लाह ने इन पर नियामत की। पता ये चलता है, दो वाकियात को मिला लीजिए इंशाअल्लाह तबारक व तआला, एक वाकिया ये है और एक वाकिया आगे कारून का आएगा इंशाअल्लाह तबारक व तआला। एक ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इन पर जब नियामतों की बारिश फरमाई तो इन्होंने कहा हादा मिन फजल रब्बी, ये इन्हीं का लफ्ज है जो तुम्हारे घरों पे लिखा हुआ है, इन्होंने ही कहा था हादा मिन फजल रब्बी, ये अल्लाह का फजल है और अल्लाह ताला जो फजल देता है वो आजमाने के लिए देता है, लियब्लुअनी अशकुरु अम अकफुर, वमन शकरा फइन्नमा यशकुरु लिनफ्सिही वमन कफरा फइन्ना रब्बी गनीयुन करीम। एक नबी है, अल्लाह ने दौलत दी, अल्लाह ने हुकूमत दी, अल्लाह ने ताकत दी, जबान से यह लफ्ज निकल रहा है, अल्लाह तौफीक भी दे शुक्रिया की और जो कुछ है ये रब का फजल है। और दूसरा एक कारून है, अल्लाह ने दौलत दी, जब उससे कहा गया इस पे मत अकड़ तो कारून ने यह कही नमा होती तो वाला इल्म इंदी, जो भी मिला है मेरे हुनर की बुनियाद पर मिला है। अभी आप फैसला कीजिए रास्ता किसका अपनाना है, फिर कारून का अपनाना है या हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का अपनाना, यह पहली चीज है। दूसरी चीज जिसके साथ मुझे खत्म करनी है वह चीज यह है, एक चूंटी में दर्द है अपनी कौम का, एक चूंटी को फिक्र है अपनी कौम की, खड़ी होकर ऐलान कर रही है कहीं सुलेमान और उसका लश्कर
तुम्हें रौंद ना दे। और आज इंसान को इंसान की फिक्र नहीं है, मुसलमानों को अपनी कौम की फिक्र नहीं है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। दावत का जज्बा चूंटी के अंदर मौजूद है, हमारे अंदर नहीं है। हमें इबरत लेने की ज़रूरत है मुअज़्ज़िज़ सामईन। और इसमें एक और चीज़ है, इसको भी जहन में रखें। सुबहान अल्लाह, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस बयान फरमाई है, चार जानवर ऐसे हैं जिनको मारने से हमारे दीन में मना किया गया है। जानवर छोटे छोटे कीड़े, दबाब इसको कहते हैं, उसमें से एक का जिक्र किया गया है चूंटी। सुबहान अल्लाह, एक का जिक्र चूंटी के से किया गया है। सुबहान अल्लाह। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ लफ्जों में यह फरमाया, अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहा अन कत्ल अरबा मिन अद्दवाब अन नमला। 3019 हदीस का नंबर, सही बुखारी में इसका जिक्र भी किया गया है। सुबहान अल्लाह। और बाकी तीन का आपको आपके हवाले है, आप इसे मालूम करें। अल्लाह से दुआ है, अल्लाह तबारक व ताला हमें नबियों के रास्ते पर अल्लाह चलने की तौफीक अता फरमाए। दो सजदे गुजरे हैं, उसकी आयत में बता देता हूँ आपके सामने इंशाल्लाह। दूसरा सजदा चूंकि मेरे सामने है, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से हुदहुद ने आकर कहा था, उस पर सजदा है। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। लोग जो है सूरज की परस्तिश कर रहे हैं, लोगों को चाहिए कि वो उस अल्लाह के लिए सजदा करते जो उस चीज़ को भी जानता है आसमानों में जो छुपी हुई है, और उसको भी जानता है जो आलानिया है। अल्लाह वो है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, वह अर्श अज़ीम का रब है। यहाँ पर हम लोग सूरह नमल का सजदा करते हैं। और सूरह फुरकान के अंदर एक सजदा अल्हम्दुलिल्लाह 19वें पारे में होता है, वो आयत करीमा है जब उनसे कहा जाता है, वह अकील अलहम उसजुदु लिर्रहमान, उनसे कहा जाता है कि भाई तुम सजदा करो रहमान के लिए, तो ये कुफ्फार कहते हैं वमर रहमान, कौन है रहमान, अनसजुदु लिमा तअमुरूना, क्या हम सजदा करेंगे तुम्हारे कह देने से, वज़ादहुम नुफूरा, और नफरत उनकी बढ़ जाती है। सुभान अल्लाह, इस पर हम मुसलमान सजदा करते हैं। ये पहला सजदा, और जो मैंने बाद में कहा वो दूसरा सजदा है। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला हमारे अंदर ये आदतें, जो सिफ़ात इबादुर रहमान की जो सिफतें हैं, अल्लाह उन सिफतों को हमारे अंदर अल्लाह ताला पैदा फरमाए। अल्लाह गलत सोहबत से इस उम्मत को बचा के रखे, अल्लाह गंदी शायरी से अल्लाह इस उम्मत को बचा के रखे, अल्लाह दावत के जज्बे को अल्लाह हमारे सीनों में पैदा फरमाए। जो मजबूर हैं अल्लाह उनकी मजबूरियों को दूर फरमाए, जो परेशान हैं अल्लाह उनकी परेशानियों को दूर फरमाए, जो तौहीद से दूर हैं अल्लाह उनको तौहीद की दौलत से मालामाल फरमाए, जो सुन्नत से दूर हैं अल्लाह उन्हें सुन्नत की इत्तिबा करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हम सबको हुस्ने खातिमा अता फरमाए। अल्लाह इस मुल्क में इस्लाम को और मुसलमानों को इज्जत अता फरमाए। आमीन। व सल्लल्लाहु अलैहि नबी करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।